हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू द अनअकैडमी। सो कैसे हो आप लोग? आई होप ऑल ऑफ यू आर डूइंग फाइन। सो माय डियर फ्रेंड्स, लेट्स क्रैक गेट एसी विद इंडिया लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म। इसमें कोई डाउट नहीं है कि अनअकैडमी आज के डेट में इंडिया का सबसे लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर मैक्सिमम स्टूडेंट जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं, इधर इट इज अ गेट, यूपीएससी, कैट, जेआरई, आईआईटी, जेईई, नीट, एनीथिंग, दे आर ज्वाइनिंग द अनअकैडमी। सो डोंट बी लेट, जस्ट स्टार्ट योर जर्नी राइट नाउ विद द अनलिमिटेड लाइव एंड द रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स बाय इंडियाज टॉप एडुकेटर्स। सो माई सेल्फ अजय दास, आई एम एमटेक इन कंप्यूटर साइंस एंड आई हैव 8+ ईयर ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस। टिल नाउ आई हैव मेंटर्ड ऑलमोस्ट 20,000+ इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स एंड आई हैव वर्क एज अ फ्रीलांसर इन मैनी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट्स ऑफ इंडिया। Along with that, I have qualified the GATE exam 5 times below the AIR 500. Also qualified the Chhattisgarh State Electricity Board exam with the AIR 8. So, don't be late. Download the Unacademy Learning app and start your preparation right now, right here. So, what you will get? This is the major question which always used to arise in everyone's minds before taking the subscription. My dear friends, I have mentioned only few of the things over here. Apart from that, if you will try to think logically, the best part that you are going to have a India's best educator. So, no compromise in quality. और आप समझ रहे होंगे कि अगर quality में कोई भी compromise नहीं होता है, तो आपके results में भी कोई compromise नहीं होने वाला है. बस मुझे चाहिए तो आपका dedication, आपका time. That's all. आप लोगों ने सुना है ना, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा. तो यहाँ पर आपका time चाहिए होता है. Once you will spend a time in a dedicated way, definitely you are going to a rank holder below the AIR 100, not a doubt at all. So the first thing, you are going to have a daily live classes. Second one is the structure courses and PDF, live test and quizzes, which is very much necessary to evaluate yourself, what is your performance and where you need improvement. Next thing is the unlimited access. You can access the lectures again and again until you get the entire concept. So learn with the top educator. This is the weapon of Unacademy. So I have only mentioned the few of the educators related with the electrical, electronics, civil, and similarly from the mechanical and again electrical. If you want to explore more about the educators, what you can do, you can download the Unacademy learning app and you can check the profile of each and every educators. All the educators are well experienced. They have produced the excellent result in their career and now they are associated with the Unacademy. So according to your branch, just download the Unacademy learning app and check the profile of each and every educators, take their demo classes and select which educator you are feeling comfortable with. Are you getting my point or not? And accordingly, just start your journey. So Unacademy offering various branches for the GATE and ESC preparation. I have listed the branches which the Unacademy is offering to you, like mechanical, computer science, IT, electronics, chemical, production, instrumentation, electrical, civil. These are the branches which the Unacademy is offering you. So just according to your branch, take the subscription for the GATE and ESC. But if you want to take the subscription, my dear friends, if you want to take the subscription, never forget to use the code which is written over here. That is the IFA. So you can apply this code while taking the subscription and immediately you will get the 10% discount. So I am writing over here, the code name is IFA. So let's see what is the subscription model of GATE and EAC. My dear friends, the Unacademy launched two different subscription model. One is the Plus and the second one is the Iconic. So recently they have launched the Iconic subscription model for those students who believe themselves to produce a good rank in a GATE or EAC. So first of all, I will talk about the Plus subscription and then we will move to the Iconic. So just see over here. Suppose if you are taking the subscription inside the Plus and you are taking the subscription for the 1 month, your fee structure will be 5,500. Similarly, if you are taking the subscription for the 3 months, it will be a 13,715. And again for the 6 month and for the 12 month.
So your 12-month subscription fees is 30,215. But once you will apply the code IFA over here, your discounted fees will become this. You will immediately get 10% discount. So suppose if you are in a final year or you are pass out, you can go for the at least 12 month of subscription. And in that situation, you will get minimum 10% discount using the code IFA. Suppose if you are in a third year or the second year, you can go either for the 18 month. As you know, that third year engineering students are also eligible to appear for the GATE. From this year, the IIT Bombay has introduced this. So if you are in a second year or the third year, must be you are preparing for the GATE 2022 or 23. So in that situation, you can look upon the 18 month of subscription or 24 month of subscription. So for the 18 month, your fee structure will be this, and for the 24 month, your fee structure will be 44,000. And in all the situation, you will get the discount 10% once you will apply the code IFA. Are you getting my point? So your discounted fees will become this 34,650 and 39,600. So this is all about the fee structure of the plus subscription. Now let's see the Iconic. So my dear friends, Iconic contains some advanced features. There are some benefits if you will go for the Iconic. There are some benefits if you will go for the Iconic. So if you are taking the subscription for the 12 month in Iconic in the part 2, your fee structure will be a 50,250. But if you are taking a subscription for the 24 months, your fee structure will become the 74,000. See, there, I know you are feeling like there is a huge difference into the fee structure of the plus and Iconic. But my dear friends, the Iconic has some advanced feature where we believe we will prepare you, we will guide you in such a way that you would be able to produce the rank below the AIR 100. So this is just a rank improvement batch. This is just a rank improvement batch. You can think like this. So this is the fee structure in case of Iconic. See, for the 1 month, 3 month, 6 month, no subscription is available inside the Iconic. So if you want to get the subscription into the Iconic, then you have to go either for the 12 month or 24 month. In that situation, already I have mentioned the fee structure. But again, once you will apply the code IFA, I am writing in a biggest letter. Okay. Once you will apply the code IFA over here, your discounted fees will become this. That is the 66,600. Means you will get minimum 10% discount. And similarly for the 12 month also. So this is all about the fee structure of the plus and Iconic. Now let's see what is the difference between plus and Iconic. So my dear friends, if you are getting the subscription inside the plus, you will get the India's best educator, which is our main like weapon. Okay, second thing is the interactive live session, structure courses and PDF live test and quizzes. So these are the things you are getting in a plus. But if you are looking for the Iconic, see, all the things that you are getting in the plus, you will get in the Iconic. But the advanced thing that you are going to have a personal coach. You can choose any one of the educator as your personal coach who will guide you time to time according to your performance, who will be responsible to clear all your doubts related with the subjects, and who will guide you what is the performance of your test and where you need a improvement. So that particular educator will assist you till you appear for your GATE exam. So my dear friends, now you can think what is the difference between the plus and Iconic. Okay, the second advantageous things you are going to have a preparatory study material. So in these subscriptions, you will get the study material by the Unacademy, which has been developed by the India's top educators. And again, personalized test analysis and the study planner. So these are the extra things that you are going to have in a Iconic subscriptions. Got it. So now it's time to start the subject. As I told you, this is the marathon series of IP addressing. So IP addressing is the part of computer network. Okay, is the chapter of the computer network. And let me tell you some of the things about the IP addressing. See, if you will think about the weightage of GATE, then from this particular topic, always 1 to 2 questions were asked.
1 to 2 questions. So if you will talk about the marks weightage, then there is a weightage of 2 to 2. Okay, and by the today series, you are going to secure this marks, that I can promise. If you will attend the complete classes of the today, you can easily secure 2 to 4 marks from this particular chapter, that is the IP addressing, which is the part of the computer network. So I have considered many of the numerical related with the IP addressing. But before that, you have to learn the concept. So just be with me for the 3 hours, 2.5 hours, or 3 hours, and I will make you learn about each and everything about the IP addressing. So let's start the IP addressing, because we can solve the numerical. We can solve the numerical if you have a concept about each and everything. What is the subnet marks? What is the classful addressing? What is the classless addressing? How to create the subnets? Are you getting my point or not? So everything, first of all, we will discuss, and time to time we will switch to the numerical and we will try to solve the numerical. So let's start. See over here. I'm going to discuss about the IP addressing. My dear friends, the IP addressing is divided into the 2 part. Okay, already you know about this. One is the classful and the second one is the classless. Okay, see, the IP addressing is basically responsible for finding the network, See, basically we use the 3 kind of addressing. Just try to understand about each and every addressing in a very short form. Suppose this is the host A. And there are various process which is running inside the host. So these are the process, and this host belongs to a particular network. Here this is the router. Just try to imagine, this is the router, and this router is connected with the out of the. So the responsibility of the IP addressing is finding out the network. So with the help of IP address, the packet, this is the IP packet, will reach to this network. Okay, so we will reach to this network. Now to find out, suppose there are various hosts inside the network. You can imagine any one of the network. So there are various nodes inside the network. Then with the help of MAC address, which is also known as the physical address, the packet will move to this particular host. So it is basically responsible to finding out the network. The second thing is, MAC address is responsible to find out host inside network, So once this particular packet, will reach to this host, there are various process running, process P1, P2, P3 and P4, in which process this particular packet would be delivered. That is the responsibility of, the port address. And what is the meaning of the process? Please try to understand. Suppose you have opened the browser, and inside the browser you have opened the various tab. Like at the same time you are communicating with the Facebook, we are communicating with the IRCTC, you are communicating with the like Flipkart, and you are communicating with the Gmail. So all the packet which is coming from outside the network will come to this particular wire. Then how the packet would be able to know
इन विच प्रोसेस, लाइक प्रोसेस ऑफ IRCTC, प्रोसेस ऑफ जीमेल, प्रोसेस ऑफ फ्लिपकार्ट एंड प्रोसेस ऑफ फेसबुक. इन विच प्रोसेस द गिवन पैकेट हैज टू बी डिलीवर, इट डिपेंड्स अपॉन वन अनदर एड्रेसिंग मोड विच इज नोन एज पोर्ट एड्रेस. सो माई डियर फ्रेंड्स, वॉट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पोर्ट एड्रेस? ओके, पोर्ट एड्रेस विच इज ऑफ 16 bit, आई होप यू नो अबाउट दिस, विच इज इंप्लीमेंटेड इन द ट्रांसपोर्ट लेयर. द पोर्ट एड्रेस इज responsible for delivering given packet to particular process. And this process, like one process is running with respect to the server IRCTC, this is running with respect to the server Flipkart. You can imagine like this. This is running with respect to the server Gmail. So in which process the packet has to be delivered, it depends upon the port address. So the port address, basically we consider the 16-bit IP address, we basically take the 42 bits, already you know about this, okay? And the MAC address is basically considered as a 40. Okay, this is also known as physical address. Okay, because port address is basically implemented. Port address is just an endpoint communicating address. Suppose I have one host, like I have a computer and I am connecting with the IRCTC server. So that is the end process where the running inside the server, or यहाँ पर हमारे computer में एक process run कर रहा है. तो end to end communications के लिए basically ये responsible होता है. So also sometime we say the port address is responsible for, either you can say end to end communication, or you can say process to process communication. So still you have any doubts, you can ask me, not a problem at all. And DNS is basically work with respect to the specific address. So right now I am not talking about the specific address because the DNS is the part of the application layer. Are you getting my point or not? Because, okay, now let's start. Now let's start the thing that is the classful. First of all, I will discuss about the classful and then I will discuss about the class. So of course, since there is some drawback inside the classful, that's why we are switching to the classless. And why we are switching, we will discuss about this also. So first of all, I will discuss about the classful IP addressing, then I will discuss about the drawback of the classful IP addressing, and then we will switch to the classless IP addressing. So let's start. Give the heading classful IP addressing. See, my dear friends, we basically use 32 bit to represent the IP address. We basically use 32 bit to represent the IP address. So we have divided the 32 bits into the 4 block. So each block will be of size 32 bits. So for the IP addressing, we basically use total 32 bits. Fine. So in each block, there will be a 8 bit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, the classful IP addressing is divided into the 5 class, C one by one.
See, in case of class A, first of all, I am talking about the class. So, in case of class A, the first bit is fixed. First bit is fixed. You can say this particular bit is fixed. So, once you will fix this particular bit, you can only make a change in the rest 7 bits, yes or no? If you have fixed the first bit, you can make a change on the rest of the 7 bits, yes or no? So, out of this 7 bits, what number you can create? What number you can create? Either you can make all the 0 or you can make all the 1. See over here. This particular bit is fixed and we have a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, we will start from the 0, 0, 0. The next one will become, of course, this is the fixed. You cannot change this. Okay, then 0, 0, 0, 0, 0, 1. And similarly, it will go up to the 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. So, in all the situation, the first bit will remains 0. So, if someone will ask you, what is the range of class A IP address? What is the range of class A IP address? So, definitely, this part will derive the value 0 and this part will derive the value 127. So, for the class A, the range will become, 0 to 127. Yes or no? 0 to 127. Clear? Now, for the class A IP addressing, the first byte represent NAT ID and the rest 3 byte represent host ID. So this is the representing the host ID and the first part is representing the NAT ID. NAT ID means to represent the network and host ID means we will assign the host. So let's imagine a particular class A network. See over here. Suppose this is the router. This is the router and this router is connected with the out of the network. Now, the network ID of this router is, just imagine, 100.0.0.0. And what is the network ID is given? Network ID is of 8 bit. The network ID we are consuming to represent the network ID is of 8 bits and this is of 24 bits. So, if you are assigning any class addressing, any classful addressing to any organization, the organization do not have any authority to change the network ID, yes or no? अगर हम लोग कोई भी क्लास के आईपी एड्रेस को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को असाइन करेंगे तो उस ऑर्गेनाइजेशन के पास कोई भी अथॉरिटी नहीं होता है कि वो नेटवर्क आईडी को चेंज करे. सो ये इंटीमेशन आईएसपी को देना पड़ेगा क्योंकि आईएसपी का रिस्पांसिबिलिटी होता है आईपी एड्रेस असाइन करना. सो द आईएसपी दैट इज द इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर विल मेंशन दैट यू कैन नॉट यूज द स्टार्टिंग 8 बिट because only I am responsible to change that. Got it? So in this situation jo mask bit hoga, theek hai na, jo subnet mask or you can say the default mask, here I am using a term default mask in class A. ये हमारा क्या होगा? Slash 8. देखिए slash 8 का मतलब क्या होता है? Slash 8 का मतलब होता है कि पहले bit से लेकर करके starting के 8 bit तक जो organization है वो उसको alter नहीं कर सकता है. Just try to imagine the terms marks. My dear friends, आप marks
टर्म से अवेयर होंगे क्योंकि बचपन में आपने मास्क बहुत यूज किया है। आप जब बचपन में मास्क पहनते थे अपने फेस पे, तो व्हाट यू आर ट्राइंग टू डू, हम लोग जब भी अपने फेस पे मास्क पहनते हैं तो एक्चुअल में हम लोग क्या करना चाहते हैं, वी आर ट्राइंग टू हाइड आवर फेस, यस और नो? वी जनरली वी आर ट्राइंग टू हाइड आवर फेस। एंड सिमिलरली इन द कंप्यूटर नेटवर्क विद द हेल्प ऑफ मास्क वी आर ट्राइंग टू हाइड द नेटवर्क आईडी, वी आर ट्राइंग टू हाइड द नेटवर्क आईडी। सो बाई पुटिंग द सबनेट मास्क /8 मीन्स वी आर हाइडिंग नेट आईडी, मीन्स यूजर डोंट हैव अथॉरिटी टू ऑल्टर the network id. Net id means network, got it? So of course यहां पर जो subnet marks होंगे वो क्या होंगे, /8 means जो starting का 8 bit है इसको user change नहीं कर सकता है, तो बचा कितना bit, 24 bit, ये user access कर सकता है। Are you getting my point or not? So please try to understand this. Please try to understand this. हम लोगों ने यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं क्लास ए की और क्लास ए के केस में डिफॉल्ट सबनेट मार्क्स क्या होता है, द डिफॉल्ट सबनेट मार्क्स इज /8। सो व्हाट डज इट इंप्लाइंग, this particular part is basically representing net id and this particular part is basically representing host id. So whenever you are putting the subnet mask /8 means starting from here, ठीक है ना, ये वाला जो part है ये masking किया हुआ है, ठीक है ना, masked by /8. What does it mean? User can't access this. इसको user access नहीं कर सकता है. तो अब जो बचा हुआ bit है इसको user access कर सकता है. Now user can access only host id bits, जो कि कितने bits का है, total 24 bits का है. यहाँ पर कितने bits का है, what is the size of this total, this is of 24 bits. So अगर मैंने आपको 24 bits access करने के लिए दिया तो total number of host कितने होंगे, चलिए देखिए. So how many host the user can create, the number of host, please try to understand, the number of host will be 2^24 - 2. We are subtracting the 2 from here. Why? See, there is a reason. Minus 2 लेने का reason है. जो हमारा first IP address होगा, the first IP जो address होगा, ये basically network को represent करेगा. किसको represent करेगा? नेटवर्क को रिप्रेजेंट करेगा. और जो हमारा लास्ट आईपी एड्रेस होता है किसी भी नेटवर्क का, लास्ट आईपी एड्रेस, ये बेसिकली रिजर्व होता है किसके लिए, ब्रॉडकास्टिंग के लिए. तो दिस इज रिजर्व फॉर ब्रॉडकास्टिंग एंड दैट्स व्हाई वी कैन नॉट असाइन द फर्स्ट एंड द लास्ट आईपी एड्रेस टू एनी होस्ट. We cannot assign the first and last IP address to any host. Are you getting my point or not? So, my dear friends, whenever the subnet mask is given, you can directly find out the number of hosts in that particular network.
Now let's try to understand what is the meaning of subnet mask. See over here. Okay, now you can say marks, or later on I will tell you the subnet marks. Please try to understand the meaning of marks or subnet. Okay, now suppose agar aapka subnet marks is tarah se given hai. सबनेट मार्क्स गिवन है स्लैश 8. इसका बेसिकली मीनिंग होता है कंटिन्यूअस 8 वंस फॉलोड बाय 0. इसका बेसिकली मीनिंग होता है कंटिन्यूअस 8 वंस फॉलोड बाय 0. तो चलिए देखते हैं. तो स्लैश 8 का मतलब क्या हो जाएगा. स्लैश 8 मीन्स 1 2 3 4 5 6 7 8 डॉट 1 2 3 4 5 6 7 8 डॉट अगेन 1 2 3 4 5 6 7 8 डॉट अगेन 1 2 3 4 5 6 7. गॉट इट. नाउ रिप्रेजेंट दिस. ऑफकोर्स एनी आईपी एड्रेस इज ऑफ 32 बिट्स. इसको हम लोगों ने कितने बिट्स में रिप्रेजेंट किया है. टोटल 32 बिट्स में. ठीक है ना, क्योंकि आईपी एड्रेस जो होता है वो हमारा 32 बिट्स का होता है. दैट्स व्हाई वी हैव रिप्रेजेंटेड द सबनेट मास्क इनटू द 32 बिट्स. सो कंटिन्यूअस 81, व्हाट द डेसिमल वैल्यू विल बी दिस 255 0, देन 0, देन 0. सो दिस इज द डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर सबनेट. Got it? This particular subnet. So this is the example number 1. Similarly, take the example number 2. ठीक है ना? अगर suppose आपको दिया हुआ है /20. What is the meaning of /20? Continuous 20 number of ones followed by 0. तो 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 8 16 17 18 19 20. Here the 20 is computed, now followed by 0. 1 2 3 4 and dot 1 2 3 4 5 6 7 8. Now represent this into the decimal. So this will derive 255. Again this will derive 255. 4 continuous ones. Once you will convert it into the decimal, you will find it is a 240 and this one is the 0. So /20 basically represents this particular things. So inside your gate questions, either the slash notation will be given, either the slash notation will be given, or the same thing will be given into the decimal form. The same thing will be given into the decimal form. So please try to remember these things. Please try to remember these things. So agar suppose aapko subnet marks given hai और आपसे नंबर ऑफ होस्ट पूछा जा रहा है. आई एम जस्ट गिविंग यू अ सिंपल क्वेश्चन. सपोज सबनेट मार्क्स इज 255.255.240.0. Then find maximum number of host, maximum number of host in this subnet, in this sub, and this is the numeric type question. This is the numeric type questions. Now see how to solve this kind of problem. See, subnet marks हमको ये given है already, और हमसे पूछा जा रहा है number of host. So my dear friends, already if you will convert this 255.255. just we have seen 240.0. So what is the subnet marks in a slash notation? This is the /20. So my dear friends, the size of IP address is how much? The size of IP address is of 42 bits, out of which how many bits you have marked? So
we have marked the 20 bits, okay, the starting 20 bits marked by slash 20. So from here to here, we are assuming this is the 20 bits. So 20 bits we have marked. Marks means hide करना. अभी मैंने आपको बताया था masking का मतलब क्या होता है, hide करना है. और hide करने का मतलब क्या है? User don't have any authority to alter this. So अगर आपने starting का 20 bits को mask कर दिया है, तो ये remaining bits कितना बचा? 12 bits. And only these bits are accessible. Only this is accessible by user. So out from the 12 bits, how many hosts are possible? So the number of hosts will be 2 to the power 12, and always we will subtract the 2. Already I have told you, so it will become 4096 minus 2, because 2 to the power 12 is equal to 4096. So this one will become 409. So the right answer of this question will become 409. Got it, everyone? So masking ka matlab samajh mein aa gaya? क्लियर है भाई? मास्किंग का मतलब पूरा समझ में आ गया कि मास्किंग का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है. जहां तक आपने मास्किंग कर रखा है, ठीक है ना, उतने बिट्स को आप एक्सेस नहीं कर सकते हो, बिकॉज द सबनेट मार्क्स इज ऑलवेज गिवन बाय द आईएसपी. सी ओवर हियर, इट इज गिवन बाय आईएसपी. आईएसपी मींस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर. And which indicate the user cannot change anything till the 20 bits. Till the 20 bits means the remaining 12 bits is accessible by the user. So, bhai, 12 bit mein se hum log kitne host create kar sakte hain? 2 to the power 12 minus 2. And why we are considering the minus 2? Because the first address will be assigned to the network and the last address will be reserved for the broadcasting. Clear everyone? Now. चलिए अभी हम लोग कहां पर थे? क्लास ए पे थे, ठीक है ना. अब क्लास ए में मुझे पता चल गया है कि जो डिफॉल्ट सबनेट मास्क होता है वो स्लैश 8 होता है, ठीक है ना. और क्लास ए का रेंज क्या होता है? ऑलरेडी वी हैव सीन दिस, द रेंज ऑफ क्लास ए आईपी एड्रेस इज 0 to 127. और यहां पर हम लोगों ने क्या किया था? पहले वाले बिट को फिक्स कर दिया था, ठीक है ना. नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट. देखिए, लेट्स टॉक अबाउट, अब देखिए बाकी क्लास को समझने में ज्यादा दिक्कतें नहीं आएगी, अब थोड़ा सा हम लोग फास्ट हो जाएंगे, ठीक है ना. क्लास सी ओ वही है. ये टोटल 4 ब्लॉक्स है 88 बिट का. दिस इज द टोटल 4 ब्लॉक्स ऑफ 88 बिट्स. सो दीज आर द 8 बिट्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ओके. एंड क्लास बी के केस में क्या होता है? पहले दो बिट को आप क्या करते हैं? फिक्स कर देते हैं. पहले दो बिट को यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं? द स्टार्टिंग टू बिट्स विल बी फिक्स्ड. सो अगर मैंने स्टार्टिंग के दो बिट को फिक्स कर दिया है, तो ये 6 बिट ही चेंज हो सकता है. और ये 6 बिट का वैल्यू, मिनिमम वैल्यू क्या होगा? 0000, और इस तरह से कर करके मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा? 1111111. सो माय डियर फ्रेंड्स, ये तो ऑलरेडी फिक्स था 10, और यहां पर भी होगा 10. सो यहां पर रेंज क्या क्रिएट होगा? व्हाट विल बी द रेंज ऑफ क्लास बी? सो ऑफ कोर्स दिस इज नथिंग बट 128, and this is nothing but 128 and plus 63, that is the 191. ये ऐसे भी obvious सा बात है कि अगर class A 127 पे end हो रहा है, ठीक है ना. देखिए यहाँ पर मैं बाकी class का भी लिखता चल रहा हूँ. Class A का range क्या था? 0 to 127.
So if the class A is ending at the 127, definitely the class B will start from the 128. And if six number of continuous ones are there, what is the meaning of this? Iska value kitna hoga? 63. So 63 plus this 128, it will become 191. So the range will be 128 to 190. And let's talk about the net ID and host ID. So see, in class B, the first 2 byte is considered as a net ID, and the remaining 2 byte is considered as a host ID. So agar pehla 2 byte net ID hai, to is case mein default marks kya hoga? What is the default mask? See, we never want a user to change the net ID. हम लोग हमेशा नेट आईडी को प्रिजर्व रखते हैं, क्योंकि नेट आईडी असाइन करने का रिस्पांसिबिलिटी किसका होता है? आईएसपी का होता है, और आईएसपी के पास ही रिकॉर्ड होता है कि कौन सा नेट आईडी उसने किस यूजर को दिया है या किस ऑर्गेनाइजेशन को दिया है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? सो द यूजर और द ऑर्गेनाइजेशन डोंट हैव एनी अथॉरिटी टू ऑल्टर द नेट आईडी, एंड दैट्स व्हाई द डिफॉल्ट मार्क्स विल बी टेकन एज /16. भाई यहां पर नेट आईडी का साइज कितना है? 2 बाइट मैंने नेट आईडी के लिए रिजर्व कर रखा है, तो ये 16 बिट्स होगा. और होस्ट आईडी का साइज भी कितना होगा? 16 बिट्स होगा. गॉट इट? और होस्ट आईडी ही सिर्फ क्या होता है? एक्सेसिबल होता है. यही क्या होता है? एक्सेसिबल होता है बाय एनी ऑर्गेनाइजेशन और द यूजर. सो माय डियर फ्रेंड्स, इफ समवन विल आस्क यू द नंबर ऑफ होस्ट इन क्लास बी, तो टोटल नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे? तो एक्सेसिबल बिट है हमारा 16, सो इट विल बिकम 2 to the power 16 -2. यस और नो? व्हाई वी आर टेकिंग द -2? बिकॉज फर्स्ट एड्रेस विल बी असाइन टू द नेटवर्क एंड द लास्ट एड्रेस विल बी रिजर्व फॉर द ब्रॉडकास्टिंग. ये क्या है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे पूरा नेटवर्क डायग्राम के साथ. अभी आप इस बात को समझिए, ठीक है ना? फर्स्ट आईपी एड्रेस हम लोग नेटवर्क को असाइन करते हैं, लास्ट आईपी एड्रेस जो है उस नेटवर्क के अंदर पे ब्रॉडकास्ट करने के लिए हम लोग छोड़ देते हैं, एंड दैट्स व्हाई वी आर सब्स्ट्रैक्टिंग द 2. ओके, नाउ लेट्स सी, इफ समवन विल आस्क यू फाइंड आउट द नंबर ऑफ नेटवर्क्स इन क्लास बी में कितने नेटवर्क पॉसिबल है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस थिंग्स. कितने नेटवर्क पॉसिबल है? सो सी, नेट आईडी के लिए टोटल बिट्स कितने हैं? 16 बिट्स हैं. द टोटल बिट्स आर 16 बिट्स, आउट ऑफ विच कितने बिट को हम लोगों ने फिक्स कर रखा है? 2 बिट को. तो आउट ऑफ 16 बिट्स वी हैव फिक्स द 2 बिट्स, तो कितने बिट में चेंजेस कर सकते हैं? रिमेनिंग 14 बिट्स. सो क्लास बी के केस में नेट आईडी के लिए 16 बिट्स है, जिसमें से 2 बिट क्या है, इसको हम लोगों ने फिक्स्ड कर रखा है. क्या कर रखा है? फिक्स्ड कर रखा है. सो ये टोटल बिट्स अवेलेबल है, ठीक है ना? और इतने बिट से नेटवर्क कितने बन सकते हैं? 2 to the power 14 नेटवर्क्स आर पॉसिबल इन केस ऑफ क्लास. Clear everyone? Similarly, if someone will ask you the number of networks in class A, see, in class A, if someone will ask you to find out the number of networks, तो यहाँ पर क्या होगा? तो class A के केस में पहला byte net ID को represent करता है, जिसमें से पहला वाला bit हमने क्या किया था? Fix किया था. तो बचा कितना bit? 7 bits. तो यहां पर हो जाएगा 2 to the power 7. हियर इट विल बिकम 2 to the power 7. गॉट इट एवरीवन? बट इन दिस सिचुएशन इट विल बिकम 2 to the power 14. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द क्लास सी. अब देखिए, क्लास सी को हम लोग थोड़ा ज्यादा एक्सप्लोर करेंगे.
है, क्योंकि वहां से बहुत कुछ समझने को आपको मिलेगा हर एक क्लास के बारे में। लेट्स सी द क्लास सी, क्लास सी पॉइंट सी ओ वही है। So take all the 8 bits, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। So class C के केस में हम लोग क्या करते हैं, पहले दो बिट को 1 एंड दिस वन इज 0, ठीक है ना। और यहां पर हम लोगों ने क्या किया, इस स्टार्टिंग के 3 बिट्स को हम लोगों ने क्या किया, फिक्स कर दिया। क्या कर दिया, वी हैव फिक्स्ड द स्टार्टिंग 3 बिट्स, वी हैव फिक्स्ड द स्टार्टिंग 3 बिट्स। तो रिमेनिंग कितने बिट बचे, 5 बिट। तो ये आपका 0 से स्टार्ट हो सकता है, देन इट कैन गो अप टू द 1 1 1 1। सो इफ यू आर कीपिंग दिस 0, देन द फर्स्ट एड्रेस विल बी दिस and the last address will be this, got it। So इसका मतलब क्या होता है, this is implying 192 because this is the 128 plus 64 and this is implying 192 and plus how much value this is deriving, 31। So 192 plus 31 this will become 223। So in case of class C the range will be 192 to 220। This is the first thing we are getting from here. Now, in case of class C, the first 3 byte is considered as a NAT ID, and the last byte is considered as a host. So for the NAT ID, how many bits we have assigned, 24 bits, and for the host ID how many bits we have assigned, 8 bits. Is that clear, all of you? See, तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड नंबर पे, हम लोग बात करते हैं डिफॉल्ट मार्क्स। माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट इज द डिफॉल्ट मार्क्स? ऑफ कोर्स फॉर द नेट आईडी वी आर कंज्यूमिंग 24 बिट, मींस वी वांट कि नो एनी यूजर कैन अल्टर द स्टार्टिंग 24 बिट्स, यस और नो? क्योंकि मास्किंग का मतलब ही यही होता है कि यूजर नेट आईडी को छेड़छाड़ ना कर सके, और उसके लिए मुझे डिफॉल्ट मार्क्स कितना देना पड़ेगा, /24। एंड ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ /24। /24 means starting from the beginning up to the 24 bits, users or the organization cannot alter anything which is assigned by the ISP. So जो भी host ID के bits होते हैं यही सिर्फ accessible होते हैं users के through. This is only accessible. So my dear friend, in the thought part we are trying to find out the number of host in class C. So what will be this, total accessible bit 8 है, इसमें से 2 हमने subtract कर दिया for creating the first net ID and the broadcast ID, okay? And the final thing is find out the number of networks in class C. So just see over here, अगर हम लोग number of networks find out करें तो networks के लिए total net ID कितना है, 24 bits है, जिसमें से हमने कितने bits को fix कर दिया है, we have fixed the starting 3 bits, so the number of networks will become 2 to the power 24 -3. Why we are doing the -3, because these 3 bits are fixed, we cannot change this. So this one will become 2 to the power 21. And my dear friend, this question has been already asked in your GATE 2012.
तो अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक देखेंगे तो गेट 2012 में ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया था कि व्हाट इज द पॉसिबल नंबर ऑफ सबनेट नेटवर्क्स इन क्लास सी. सो व्हाट विल बी योर राइट आंसर? योर राइट आंसर विल बी 2 to the power 21. गॉट इट एवरीवन? सो योर राइट आंसर विल बिकम 2 to the power 21. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्लास सी. दिस इज ऑल अबाउट द क्लास सी. नाउ डेफिनेटली वी विल एक्सप्लोर अ लॉट ऑफ थिंग अबाउट द क्लास सी, बट बिफोर दैट लेट्स ट्राई टू सॉल्व टू डिफरेंट न्यूमेरिकल्स विच इज बिलोंगिंग टू द क्लास ए बी एंड सी. जस्ट सी ओवर हियर. सो दिस इज द न्यूमेरिकल. सो माई डियर फ्रेंड्स, जस्ट सी ओवर हियर. सी, दिस इज एक्चुअली अ 255, ओके, डॉट 255. सो व्हाट द क्वेश्चन इज आस्किंग? द क्वेश्चन इज आस्किंग व्हाट विल बी द टोटल नंबर ऑफ होस्ट इन द नेटवर्क विद द सबनेट मार्क्स दिस, विद द सबनेट मार्क्स दिस. सो व्हाट डज दिस सबनेट मार्क्स इज रिप्रेजेंटिंग? दिस इज रिप्रेजेंटिंग द स्लैश 20. एंड इफ द सबनेट मार्क्स इज स्लैश 20, देन द नंबर ऑफ होस्ट विल बी 2 to the power. Total IP address is 32 bits, out of which you have marked the 20 bits. So minus 2. So this one will become 2 to the power 12 minus 2, and this one will become 4094. Already we have solved this. So this one will become 409. This one will become the right answer. Now let's see the question number. Find the total number of networks in class B. So my dear friends, already we have discussed about this, that the total number of address in class B IP addressing, the total number of networks in case of class B IP addressing is 2 to the power 14, because for the class B we basically assign 16 bits as a net ID, out of which 2 bits are fixed. 2 bits are fixed. So total it will derive the 14 bit accessible to create the network. So the right answer will become the 2 to the power 14. Got it? If you know the each and every concept, you can solve any kind of problem, any kind of problem. Now let's see something interesting about the class C. क्योंकि देखिए, अब मैं जो class C के बारे में आपको बताने वाला हूं, अगर इस कॉन्सेप्ट को आप पूरी तरीके से समझ जाते हो तो आप गेट के किसी भी न्यूमेरिकल में गलती नहीं करोगे. अब जो यहां पर मैं कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाला हूं, यहां पर हर तरह का कॉन्सेप्ट आने वाला है जहां से गेट क्वेश्चन पूछ सकता है. सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. सपोज एक आईएसपी ने किसी ऑर्गेनाइजेशन को एक आईपी एड्रेस दिया, ठीक है ना. Here I am considering the situation one, ठीक है ना. तो ISP ने किसी organization को एक IP address assign किया. वो IP address क्या है? Suppose this is the 200.200.200.0/20. So looking upon the first byte, ये किस क्लास में बिलोंग कर रहे हैं? मस्ट बी दिस पर्टिकुलर आईपी एड्रेस इज बिलोंगिंग टू द क्लास सी, यस और नो? और क्लास सी के केस में डिफॉल्ट सबनेट मार्क्स क्या होता है? /24. सो यू कैन इजीली आइडेंटिफाई. ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू इन केस ऑफ क्लास सी द रेंज ऑफ द आईपी एड्रेस और द नेटवर्क आईडी इज 192.2.2.23. सो वी आर टेकिंग द फर्स्ट आईपी और द फर्स्ट बाइट एज अ वैल्यू 200. तो 200 जो वैल्यू है वो इसी रेंज के बीच में बिलोंग कर रहा है. सो इफ यू वांट टू आइडेंटिफाई द क्लासेस ऑफ द आईपी एड्रेस, देन ऑलवेज लुक अपॉन द फर्स्ट बाइट. रिमेनिंग क्या है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. लुकिंग अपॉन द फर्स्ट बाइट यू कैन डायरेक्टली क्लेम वेदर द गिवन आईपी एड्रेस बिलोंग्स टू द क्लास ए और क्लास बी और क्लास सी. गॉट इट? So looking upon the first byte, we can easily claim this belongs to the class C. A class C ka default subnet marks kitna hota hai? /24.
Fine. So we are creating a network. Please try to understand how I am creating a network. This is the router. और ये आउट ऑफ द नेटवर्क है, ठीक है ना? दिस इज कॉल्ड आउट ऑफ द नेटवर्क। तो अब इस राउटर के, अब ये राउटर एक अपना नेटवर्क क्रिएट कर रहा है, क्या कर रहा है? अपना एक नेटवर्क क्रिएट कर रहा है। और ये जो नेटवर्क क्रिएट हो रहा है, वी आर जस्ट एज्यूमिंग दिस इज क्रिएटिंग इन अ बस टॉपोलॉजी फॉर्म, इन अ बस टॉपोलॉजी डॉट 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 दिस। So this router is creating its own on ठीक है। अब इस router का network ID कुछ ना कुछ होगा, always the router keeps some network ID। तो network ID के बारे में मैंने आपको क्या बोला था कि जो पहला byte है वो हमेशा network ID के लिए assign होता है। Just see over here, एक्चुअल आईपी एड्रेस क्या गिवेन है? 200.200.200.00 मींस 1 2 3 4 5 6 7 8। अब मास्किंग कहां तक किया हुआ है? यहां तक पूरा का पूरा मास्किंग किया हुआ है। यहां तक, अगर यहां तक हम लोगों ने मास्किंग कर रखा है, ठीक है ना? दीज आर द मास्क्ड बाय /24 means only these 8 bits are accessible. So from where we can start? तो सबसे पहला एड्रेस कौन सा होगा जब हम लोगों ने सभी को जीरो कर दिया? This will become the first address. Then second address will look like this. Third address will look like this. And similarly, the last address will look like this. 1 2 3 4 5 6 7 8. और लास्ट से एक पहला एड्रेस होगा, इट विल लुक लाइक दिस 111, अगेन 111, 1 and 0. सो व्हाट आई हैव टोल्ड यू, मैंने आपको बताया था कि जो फर्स्ट आईपी एड्रेस होता है, फर्स्ट आईपी एड्रेस हमारा कौन होगा? ये वाला होगा। दिस इज द फर्स्ट आईपी एड्रेस। एंड विच वन इज लास्ट आईपी एड्रेस? दिस वन इज द लास्ट आईपी एड्रेस। तो फर्स्ट और लास्ट आईपी एड्रेस हम लोग कभी भी होस्ट को असाइन नहीं करते। तो होस्ट को यहां पर असाइन क्या होगा? ओनली दिस पार्ट विल बी असाइन टू द होस्ट, दिस पार्ट विल बी असाइन टू द होस्ट। सो व्हाट डज दिस पार्ट इज रिप्रेजेंटिंग? दिस पार्ट इज रिप्रेजेंटिंग द नेटवर्क आई डी विच इज द 200.200.200.0/24। सो डॉट जीरो वाला आईपी एड्रेस जो है, ये मैंने नेट आईडी में दे दिया। तो दूसरे का कहां से स्टार्ट होगा? डॉट वन से। सो इट विल स्टार्ट फ्रॉम द डॉट वन, देन डॉट टू, देन डॉट थ्री, एंड इट विल गो अप टू द डॉट 254। बिकॉज द वैल्यू ऑफ दिस, द वैल्यू ऑफ दिस, इसके वैल्यू को अगर आप चेक करोगे तो ये आएगा 254। सो वी हैव स्टार्टेड फ्रॉम द हियर एंड वी हैव मूव अप टू द हियर। सो ये पूरा का पूरा एड्रेस जो है, ये किसको हमने असाइन किया है? दीज आर द होस्ट इनटू द नेटवर्क, दीज आर द होस्ट इनटू द नेटवर्क विच आई हैव असाइन। अब लास्ट वाला आईपी एड्रेस ये है, व्हाट इज दिस? द लास्ट आईपी एड्रेस इज 255। And this particular IP address is reserved for the broadcasting. This is reserved for broadcasting. तो ये IP address कभी भी host को हम लोग allot नहीं करते हैं। अब इस network में ये IP address broadcasting के लिए use हो रहा है। So the first IP address is .0. Of course, यहां से यहां तक के तो हम लोग चेंज कर ही नहीं सकते क्योंकि ये मास्किंग किया हुआ है। स्टार्टिंग 24 बिट द यूजर कैन नॉट चेंज और द ऑर्गेनाइजेशन कैन नॉट चेंज। सो इट कैन मेक द चेंजेस ऑन द लास्ट बाइट, और लास्ट बाइट में से भी ये पहला आईपी एड्रेस है, दिस इज द फर्स्ट आईपी एड्रेस एंड दिस वन इज द लास्ट आईपी एड्रेस।
तो फर्स्ट आईपी एड्रेस जो है ये बेसिकली हम लोग नेटवर्क को असाइन करते हैं, ठीक है ना। बाकी का रिमेनिंग आईपी एड्रेस हम लोग होस्ट को अलॉट करते हैं एंड द लास्ट आईपी एड्रेस विल बी रिजर्व फॉर द ब्रॉडकास्टिंग। अगर इस पूरे नेटवर्क में सभी होस्ट को कोई कॉमन मैसेज आपको ब्रॉडकास्ट करना है, यू विल यूज दिस पर्टिकुलर आईपी एड्रेस। सो यहां पर हम लोगों ने जो नेटवर्क क्रिएट किया है इसमें हम लोगों ने कोई सबनेटिंग नहीं किया है। यहां पर हम लोगों ने कोई सबनेटिंग नहीं किया है, एक सिंगल नेटवर्क को क्रिएट किया है। तो इस सिंगल नेटवर्क में टोटल नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे भाई? टोटल नंबर ऑफ होस्ट विल बी 2 to the power 8 माइनस 2, सो इट विल बिकम 254। नाउ लेट्स सी व्हाट विल हैपन इफ वी विल डू सम सबनेटिंग। सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड अ लिटिल बिट अबाउट द सबनेटिंग एंड देन वी विल क्रिएट अ मैप, वी विल क्रिएट अ मैप अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। सो जस्ट सी ओवर हियर। अब देखिए इंटरेस्टिंग आने वाला है। अब ये हमारा केस टू है, सेकंड एनालिसिस है, ठीक है ना, जिसमें हम लोग बात करेंगे सबसे पहले सबनेटिंग, देखिए नाम से ही लगता है सब नेटवर्क को क्रिएट करना। सबनेटिंग मींस क्रिएशन ऑफ सब नेटवर्क। ओके सपोज, अब देखो सपोज जो आईएसपी है वो किसी ऑर्गेनाइजेशन को एक आईपी एड्रेस असाइन कर रहा है, ठीक है ना। सेम आईपी एड्रेस हम लोग कंसीडर कर रहे हैं 200.200.200.0/20। ओके ये आईपी एड्रेस और आईएसपी ने, दैट इज द इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर ने ऑर्गेनाइजेशन को असाइन कर दिया। अब ये ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है, मींस अगर स्लैश नोटेशन स्लैश 24 है, मींस यहां से यहां तक का बिट मास्किंग किया हुआ है, मींस सिर्फ 8 बिट एक्सेसिबल है, ओनली 8 बिट इज एक्सेसिबल बाय द ऑर्गेनाइजेशन। अब उस 8 बिट का ऑर्गेनाइजेशन क्या करता है वो ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड करता है। यहां पर आईएसपी का कोई इंटरवेंशन नहीं होगा, कोई भी रोक टोक नहीं होगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? अब ऑर्गेनाइजेशन उस 8 बिट से एक ही नेटवर्क क्रिएट करे, 4 करे, 8 करे, 16 करे, 32 करे, इसमें आईएसपी का कोई रोल नहीं है, ठीक है ना। तो जो सबनेटिंग वाला पार्ट होता है वो हमेशा ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है कि वो गिवन आईपी एड्रेस का कितना सबनेटवर्क बनाना चाह रहा है। ओके द फर्स्ट थिंग वी आर रियलाइजिंग फ्रॉम हियर, द सबनेटिंग इज ऑलवेज डन बाय द ऑर्गेनाइजेशन। ओके The first thing which we are realizing from here, that subnetting is always done by organization and ISP has no any involvement in this, इसमें ISP का कोई भी involvement या कोई भी role नहीं होता है, ठीक है ना। This thing is the first thing. Now, the second thing we are trying to consider over here, suppose organization wants to create 4 subnetwork. कितने subnetwork create करना चाह रहा है? 4 subnetwork. Okay, the organization wants to create the 4 subnetwork, ठीक है ना। अब इसको organization को अगर 4 subnetwork create करना है तो इसके लिए जो ये बिट कंज्यूम करेगा कहां से करेगा? जो इसके पास अवेलेबल है। तो ऑर्गेनाइजेशन को मैंने एक्सेस करने के लिए कितना बिट दिया है? 8 बिट, 1 2 3 4 5 6 7 8, ओनली 8 बिट इज एक्सेसिबल टू द ऑर्गेनाइजेशन, अब 8 बिट में से वो सबनेटिंग भी करना चाहता है, वो क्या चाहता है? सबनेटिंग करना।
तो सबनेटिंग अगर उसको करना है, चार सब नेटवर्क बनाना है, तो चार सब नेटवर्क क्रिएट करने के लिए कितना बिट चाहिए आपको? यू रिक्वायर टू बिट्स, एंड दैट पर्टिकुलर टू बिट्स विल बी कंज्यूम फ्रॉम द एक्सेसिबल बिट्स। तो यूजर के पास एक्सेसिबल बिट्स यही था, दीज आर द एक्सेसिबल बिट विच इज नथिंग बट द 8 बिट्स। और इसको अगर फोर सब नेटवर्क क्रिएट करना है तो ये इसी एक्सेसिबल बिट में से कितने बिट को कंज्यूम करेगा? 2 बिट्स को। और यहां से ये चार सब नेटवर्क क्रिएट करेगा, दैट इज द 00 01 10 and 11। सो दिस वन विल रिप्रेजेंट सब नेटवर्क 1, दिस वन विल रिप्रेजेंट सब नेटवर्क 2, एंड दिस वन विल रिप्रेजेंट सब नेटवर्क 3, एंड दिस वन विल रिप्रेजेंट सब नेटवर्क 4। अब हर एक सब नेटवर्क में, माय डियर फ्रेंड्स प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट, हर एक सब नेटवर्क में एक्सेसिबल बिट कितने हैं? 6 बिट। एक्सेसिबल बिट्स कितने हो गए अब? 6 बिट्स। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? इन ईच सब नेटवर्क्स देयर इज ओनली 6 बिट्स एक्सेसिबल। यस और नो? देयर इज ओनली 6 बिट एक्सेसिबल। और 6 बिट से आप टोटल कितने एड्रेस क्रिएट कर सकते हो? 2 to the power 6। यू कैन क्रिएट मैक्सिमम 2 to the power 6 एड्रेसेस, दैट इज द 64 नंबर ऑफ एड्रेसेस इन इच सब नेटवर्क। गॉट इट? सो अब आप एक बात बताओ, पहले वाले सब नेटवर्क का आईपी एड्रेस क्या होगा? अगर ये वैल्यू 00 है तो पहले वाले सब नेटवर्क का आईपी एड्रेस क्या होगा? .0। इसका क्या होगा? 01 का मतलब होता है क्या है? दिस इज द .64। इसका क्या होगा? 10 का मतलब क्या होगा? बाकी का आगे भी तो 6 बिट है ना, तो 10000000। सो दिस इज रिप्रेजेंटिंग .128। और 11 का मतलब होता है .190। सो दीज आर द नेट आईडी, और यू कैन से द सबनेट आईडी ऑफ ईच सबनेट। सो लेट्स ट्राई टू ड्रॉ द नेटवर्क, जस्ट सी ओवर हियर। अब हम लोग नेटवर्क को ड्रॉ कर रहे हैं, देखना सब नेटवर्क कैसे क्रिएट हो रहा है। अब ये हमारा राउटर है, और ये राउटर आउट ऑफ द नेटवर्क से कनेक्टेड है। दीज आर कनेक्टेड विद द आउट ऑफ द नेटवर्क। नाउ अब हम लोग चार अलग अलग सब नेटवर्क क्रिएट कर रहे हैं। सो दिस राउटर विल क्रिएट द फर्स्ट सब नेटवर्क, दिस राउटर will create the second subnetwork, this router will create the third subnetwork, and this router will create the fourth subnet. Clear? इस वाले router का net ID क्या होगा? This one is the 200.200.0/24। Means a person sitting over here, ये अपने अंदर इस पूरे नेटवर्क को एक साथ देखेगा ना, ये अपने अंदर इस पूरे नेटवर्क को एक साथ वॉच कर रहे हैं। भाई किसी भी बिल्डिंग के, सपोज एक बिल्डिंग के अंदर, ठीक है ना, एक कैंपस के अंदर 4 बिल्डिंग है, तो कैंपस के मेन गेट पे जब आप खड़े हो जाओगे तो आपको चारों बिल्डिंग दिखेगा। लेकिन किसी बिल्डिंग के मेन गेट में अगर आप खड़े होगे तो उस बिल्डिंग का अंदर का ही बात आपको दिखेगा, बाहर में क्या चल रहा है यू आर नॉट बॉदर अबाउट दिस। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? तो ये जो पर्सन यहां पर खड़ा है, इसको अपने अंदर चार अलग अलग नेटवर्क दिख रहा है, और ये पर्सन क्या रियलाइज कर रहा है? इसके अंदर जो टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस है, लुकिंग अपॉन द सबनेट मार्क्स ऑफ दिस पर्टिकुलर राउटर इज /24। So, ये क्या रियलाइज कर रहा है? नंबर ऑफ एड्रेसेस कितने हैं भाई इसके अंदर? टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस जो होंगे वो 2 to the power 8 होंगे। यस और नो?
आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द होस्ट, अगर होस्ट की बात करते हैं तो माइनस टू होता, बट हियर आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट द नंबर ऑफ एड्रेसेस। सो आपने अगर 24 बिट को मार्क्स कर दिया है तो एक्सेसिबल बिट्स मेरे पास 8 बिट था, तो 8 बिट से नंबर ऑफ एड्रेसेस 2^8 जनरेट हो सकता है। नाउ वी हैव क्रिएटेड द 4 डिफरेंट सब नेटवर्क, और हर एक सब नेटवर्क में एक्सेसिबल बिट्स कितने हैं, इन इस सब नेटवर्क हाउ मेनी बिट्स आर एक्सेसिबल इफ आई विल टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर सब नेटवर्क। तो इस सब नेटवर्क में एक्सेसिबल बिट्स कितने हैं भाई, ऑलरेडी अभी हम लोगों ने देखा था, इन इस सब नेटवर्क द टोटल नंबर ऑफ एक्सेसिबल बिट्स इज 6। अगर 6 बिट एक्सेसिबल है तो बचा हुआ बिट को आपको हाइड करना पड़ेगा। तो टोटल आईपी एड्रेस अगर 32 बिट्स का है और 6 बिट एक्सेसिबल है तो रिमेनिंग 26 बिट आपका हिडन है, विच इज असाइंड एज अ सबनेट मास्क, यस और नो? मींस हर एक सब नेटवर्क के लिए, हर एक सब नेटवर्क के लिए सबनेट मास्क कितना हो जाएगा, /26, क्योंकि हर एक सब नेटवर्क में सिर्फ 6 बिट एक्सेसिबल है, मींस रिमेनिंग के जो बिट्स हैं वो आपका मास्किंग किया हुआ है, ठीक है ना? और वो ऑब्वियस चीज है, आपने 2 बिट एक्स्ट्रा कंज्यूम कर लिया, आपने यहां पर 2 बिट एक्स्ट्रा कंज्यूम कर लिया फॉर द सबनेटिंग। सो द सब नेटवर्क मार्क्स विल बी 24 + 2 = 26, यस और नो? डिफॉल्ट सबनेट मार्क्स तो ऑलरेडी 24 था, आपने 2 बिट मास्किंग के लिए फिर से अप्लाई कर दिया, सबनेटिंग के लिए फिर से अप्लाई कर दिया, तो टोटल जो सबनेट मार्क्स होगा वो /26 हो जाएगा। या तो आप ऐसे समझो, या तो आप उल्टे तरीके से समझो कि हर एक सब नेटवर्क में 6 बिट एक्सेसिबल है तो रिमेनिंग बिट्स को आपको मास्क करना पड़ेगा। सो हियर इन इस सब नेटवर्क, तो पहले वाले सब नेटवर्क की बात करते हैं, तो इसका सबनेट आईडी क्या होगा, 200.200.200/26। अब आप सोच रहे होंगे कि सर यहां पर भी नेट आईडी .0 है और यहां पर भी नेट आईडी .0 है, मतलब ये दोनों नेट आईडी सेम है, हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट सबनेट मार्क्स सेम नहीं होना चाहिए। इसका सबनेट मार्क्स /24 है और इसका सबनेट मार्क्स /26 है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? सो अब इसके अंदर हम लोग होस्ट क्रिएट करते हैं, समझना बात को। सो दीज आर द होस्ट इनसाइड द नेटवर्क। सो इफ द सबनेट मार्क्स इज /26, देन जो पर्सन यहां पर खड़ा होगा इसको अपने अंदर नंबर ऑफ एड्रेसेस कितने दिखाई देंगे, इसको अपने अंदर नंबर ऑफ एड्रेसेस दिखाई देंगे 2^6, यस और नो? 2^6। लेकिन अगर हम लोग होस्ट की बात करें, इस पर्टिकुलर सब नेटवर्क्स में अगर आप नंबर ऑफ होस्ट की बात करो, तो माय डियर फ्रेंड्स ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू द नंबर ऑफ होस्ट विल बी 2^6 - 2, दैट इज इक्वल टू 60। व्हाई? The first address will be assigned to the network ID and the last address will be reserved for the broadcasting. So, अगर ये .0 ID जो है मैंने network को दे दिया, तो दूसरा ID क्या होगा? .1. This one will be the .2. This one will be the .3. Up to .. ये कहाँ पर जाएगा? .62. और last वाला IP address क्या बचेगा? .63, which is reserved for the broadcasting. आईपी एड्रेस किसके लिए है? ब्रॉडकास्टिंग के लिए। इस पर्टिकुलर सब नेटवर्क में ब्रॉडकास्टिंग करने के लिए हम लोग इस आईपी एड्रेस का यूज करेंगे। तो ये एंड अप कहां पर हो रहा है? दिस इज एंडिंग एट द पॉइंट .63। सो डेफिनेटली द नेक्स्ट सब नेटवर्क आईडी विल स्टार्ट फ्रॉम द .64, यस और नो? So the network ID of this particular subnetwork will be the 200.200.200.64/26। ये 63 पे एंड हो रहा है, तो ये 64 पे ऑब्वियस सी बात है स्टार्ट होना चाहिए था, यस और नो? और जो कि हम लोगों ने यहां पर ऑलरेडी देखा भी है, पहला वाले सबनेटवर्क का नेट आईडी है .0, इसका है .64, बिकॉज दिस इज द 01।
and this is the 10 means dot 128, and this is the dot 192. So either you can apply the this concept or you can apply the this particular concept, not a problem at all. ठीक है ना, चलिए अब इस नेटवर्क की बात करते हैं. डॉट 64 हमारा फर्स्ट आईपी एड्रेस है. दिस इज द फर्स्ट आईपी एड्रेस विच इज असाइंड, विच वी हैव ऑलरेडी असाइंड टू द नेटवर्क. पहला आईपी एड्रेस हम लोगों ने नेटवर्क को दे दिया है. तो होस्ट का आईपी एड्रेस कहां से स्टार्ट होगा, आई थिंक यू आर एबल टू इमेजिन. So the IP address of the host will start from the .65, .66 and up to .126. And इस पर्टिकुलर नेटवर्क में जो .127 होगा ये हमारा ब्रॉडकास्ट IP address होगा. This is nothing but broadcast IP address. Okay, so it is ending at the 127. तो ये अगर 127 पे एंड हो रहा है तो ये स्टार्ट कहां से होगा, 128 से स्टार्ट होगा. 200.200.200.120/26 अगेन क्रिएट द नेटवर्क. अब आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा. ठीक है ना, थोड़ा सा फास्ट चलते हैं. दिस इज द फर्स्ट होस्ट, सेकंड होस्ट. सो This is the, अगर पहले आईपी एड्रेस को हम लोगों ने नेटवर्क को दे दिया है तो दूसरा आईपी एड्रेस क्या होगा, जस्ट असाइन इट ओवर हियर. दिस इज द 129.130 एंड सिमिलरली इट विल मूव टू द .190 एंड इस नेटवर्क पे .191 विल बी यूज एज अ ब्रॉडकास्ट आईडी. 191 विल बी यूज एज अ ब्रॉडकास्ट आईडी. तो अगर यहां पर 191 एज अ ब्रॉडकास्ट आईडी है तो ये कहां से स्टार्ट होगा, इट विल स्टार्ट फ्रॉम द 192.200.200.190/20. अब इसके भी खुद के नेटवर्क. सो इस पर्टिकुलर नेटवर्क्स में ये हमारे सभी होस्ट हैं. दीज आर द So, what will be the IP address of the first host? So, पहला वाला एड्रेस हमने उन्होंने नेटवर्क को असाइन कर दिया है, तो यहाँ पर ये स्टार्ट होगा 193.194 and it will go up to the .254. So, what is the last IP address? 255. So, this is the last IP address. Write it properly, 255. Just write it properly. Okay. This is the .255. Okay. And this one will be reserved for the broadcasting. Clear everyone? If you have any doubts, you can ask me anytime. Not a problem at all. All of you. कहीं पर भी कोई भी doubt हो आप immediately मुझसे पूछ सकते हैं. अब माय डियर फ्रेंड्स, आई एम क्रिएटिंग अ क्वेश्चन. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. देखिए पूरा का पूरा क्वेश्चन यही दो तीन डायग्राम में छुपा हुआ है. जितने भी गेट के क्वेश्चंस हैं मैं आपको यही तीन डायग्राम से सॉल्व कर करके दिखाऊंगा. इसके अलावा आपको कुछ नहीं जानना है. टू सॉल्व द गेट न्यूमेरिकल्स प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. सी ओवर हियर, इस डायग्राम को समझिए. अभी मैं यूज करने वाला हूं. सी हाउ टू फाइंड नेटवर्क आईडी. ठीक है ना, नेटवर्क. देखिए नेटवर्क आईडी फाइंड आउट करने का बेसिकली तरीका क्या होता है. नेट आईडी जो होता है ये आईपी एड्रेस ऑफ होस्ट का अगर हम लोग एंड ऑपरेशन कर दें. दिस इज द बीट वाइज एंड ऑपरेशन विथ सबनेट मास्क, वी विल गेट द नेट आईडी.
we will get the idea. We will see through the example, don't worry. We will see through the example. See, यहां पर जो आपने एंड ऑपरेशन किया है, ठीक है ना, ये बेसिकली होता है बीट वाइज एंड ऑपरेशन. दिस इज नथिंग बट अ बीट वाइज एंड. आप लोगों ने पढ़ा होगा सी प्रोग्रामिंग में बीट वाइज एंड ऑपरेशन, ठीक है ना, तो कोई बड़ी बात नहीं है. हाउ टू डू द बीट वाइज एंड ऑपरेशन. नाउ आई एम गिविंग यू अ न्यूमेरिकल, जस्ट सी ओवर हियर. इंटरेस्टिंग न्यूमेरिकल है और गेट में आ चुका है, ठीक है ना. सी सपोज the IP address, the IP address of any sub network, any sub network having subnet mask, having subnet mask /26 is 200.200.200.140, or you can see 145. Find the network, or you can say sub network. चूंकि हम लोगों ने यहां सब नेटवर्क क्रिएट किया है, तो सब नेटवर्क आईडी, सब नेटवर्क. सो जस्ट सी ओवर हियर, जस्ट सी ओवर हियर. देखिए जो सबनेट मार्क्स है, या तो वो आपको /26 के नोटेशन में गिवन होगा, या इसका डेसिमल के फॉर्म में गिवन होगा, ठीक है ना, ये अंडरस्टूड है. नाउ लेट्स सी हाउ टू फाइंड. तो मैंने आपको क्या बोला है, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द नेटवर्क आईडी और द सब नेटवर्क आईडी, यू हैव टू डू द आईपी एड्रेस, यू हैव टू डू द एंड ऑपरेशन विद द आईपी एड्रेस एंड द सबनेट मास्क. सी ओवर हियर, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ /26? कंटीन्यूअस 26 नंबर ऑफ वंस फॉलोड बाय 0, ठीक है ना. चलिए तो यहां पर आईपी एड्रेस क्या गिवन है, ये आईपी एड्रेस किसी ना किसी होस्ट का ही है. आईपी एड्रेस गिवन है 200.200.200.145. जस्ट रिप्रेजेंट द 145 इनटू द बाइनरी. तो 145 का बाइनरी क्या होगा, समझना बात को, ठीक है ना. 145 इज इक्वल टू 128 एंड प्लस 16 एंड प्लस 1, यस और नो. सो 128 मींस ये वाला बिट 1 होगा, सिमिलरली 16 का मतलब हो गया ये वाला बिट 1 होगा, अगेन दिस इज द 1, दिस इज द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ 145. लेटर ऑन आई विल टेल यू कि बाकी को मैंने बाइनरी में कन्वर्ट क्यों नहीं किया. बाकी को बाइनरी में कन्वर्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि सबनेट मास्क /26 है. एंड व्हाट डज इट मीन, 26 का मतलब क्या होता है, कंटीन्यूअस 26-1. सी ओवर हियर, कंटीन्यूअस 26-1, व्हाट डज इट मीन, 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8 dot 1 2 3 4 5 6 7 8 dot, अगेन 1 2, एंड द रिमेनिंग बिट विल बिकम द 0. Got it. The remaining bit means यहां से यहां तक continuous 26 ones है और उसके बाद followed by 0 है. अब इन दोनों के बीच में मुझे क्या करना है, we have to apply the end operation, that is the bitwise end operation. My dear friends, tell me one thing which is the very basic concept. Suppose एक number हम लोगों ने x लिया है, x में हम लोगों ने number considered किया है 12. What is the binary representation of 12? 1100. अगर इसका हम लोग continuous 1 के साथ end operation करेंगे, क्या करेंगे? End operation करेंगे, तो ये number पूरा का पूरा यहाँ क्या हो जाएगा? Copy हो जाएगा.
yes or no, it will become 1100. Means what we are observing from here, the entire number will be copied over here if we will apply the AND operation with the continuous ones. ये किसी भी पार्ट में वैलिड है. मीन्स यहां पर अगर हम लोग 200 को कंटिन्यूअस वन के साथ एंड करेंगे तो ये नंबर पूरा का पूरा यहां क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा. इट विल बिकम 200. सिमिलरली इसको अगर कंटिन्यूअस वन के साथ एंड ऑपरेशन करेंगे, इट विल कॉपीड ओवर हियर. अगेन इट विल कॉपीड ओवर हियर. एंड ऑफ कोर्स दिस इज द नेट आईडी, इसको चेंज नहीं कर सकते. नाउ 11 का एंड ऑपरेशन करेंगे, 1100. Again, these are the 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and this one is 7. So, ultimately, isko decimal mein represent kariye. 200.220. So, this one will become the sub-network. This one will become the sub-network. जो कि इस डायग्राम में क्लियर है, इस डायग्राम में क्लियर है. देखिए होस्ट का आईपी एड्रेस क्या गिवन है, होस्ट का आईपी एड्रेस गिवन है, होस्ट का आईपी एड्रेस गिवन है 200.200.200.145. तो ये जो होस्ट है, ये जिस किसी भी होस्ट का आईपी एड्रेस है, जिस किसी भी होस्ट का आईपी एड्रेस है, ये होस्ट किस नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है. हमारे पास चार नेटवर्क है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ. तो ये वाला जो होस्ट है वो थर्ड वाले नेटवर्क में ही बिलोंग कर रहा होगा, क्योंकि इसका आईपी एड्रेस है स्टार्टिंग फ्रॉम 129, इट इज मूविंग टू द 190. तो .145 वाला जो होस्ट होगा, .145 वाला जो होस्ट होगा वो इसी में कहीं ना कहीं आ रहा होगा. इसी नेटवर्क के किसी एक होस्ट का ये आईपी एड्रेस होगा .145. और इसका हम लोगों ने एंड ऑपरेशन कर दिया किससे, सबनेट मास्क /26 से, विच इज द सबनेट मास्क ऑफ द सेम नेटवर्क. इसी नेटवर्क का ये क्या है, सबनेट मास्क है. और ये हमारा क्या है, दिस इज द सबनेट आईडी, दिस इज द सबनेट आईडी. तो डेफिनेटली सबनेट आईडी ये आना ही था. सबनेट आईडी 200.200.200.128, ये सबनेट आईडी आना ही आना था, क्योंकि अगर कोई भी हो जिसका आईपी एड्रेस .145 होगा और उसका सबनेट मास्क /26 होगा, तो उसका सबनेट आईडी .128 आना ही आना है. ठीक है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है. लेकिन इसका कैलकुलेट करने का तरीका क्या होगा, दैट आई हैव मेंशन ओवर हियर, दैट आई हैव मेंशन ओवर हियर. सो दिस इज द सिचुएशन. यहां पर ये जो सिचुएशन था, दिस वाज द सिचुएशन टू रिलेटेड विद द सबनेटिंग. नाउ लेट्स ट्राई टू थिंक द सिचुएशन थर्ड. ठीक है ना, तीन सिचुएशन है और इन्हीं तीन सिचुएशन से सारा का सारा गेट न्यूमेरिकल क्रिएट होता है. सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड सिचुएशन थ्री, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. सी ओवर हियर, जो हमारा आईएसपी है वो किसी ऑर्गेनाइजेशन को आईपी एड्रेस असाइन कर रहा है और वो आईपी एड्रेस हमने फिर से वही कंसीडर कर रहा है, 200.200.200.0. और कभी भी आईपी एड्रेस किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को जब आईपी एड्रेस देता है, मींस आईएसपी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को जब आईपी एड्रेस देगा, उसके साथ ही साथ वो सबनेट मास्क को भी असाइन करेगा. बिकॉज द सबनेट मास्क बेसिकली इंडिकेट द यूजर और द ऑर्गेनाइजेशन कैन नॉट चेंज द स्टार्टिंग 24 बिट्स. ठीक है ना, तो ये मैंने इस ऑर्गेनाइजेशन को दे दिया. नाउ व्हाट ऑर्गेनाइजेशन वांट, ऑर्गेनाइजेशन अब यहां पर तीन अलग अलग नेटवर्क क्रिएट करना चाहता है. ठीक है ना, वांट्स टू क्रिएट थ्री सब नेटवर्क containing 128 64 64 number of addresses
इन ईच सब्जेक्ट्स। अब दोस्तों यहां पर सिचुएशन थोड़ा सा डिफरेंट है। अब तीन सब नेटवर्क आपको क्रिएट करना है। पहले वाले सब नेटवर्क में 128 एड्रेस होना चाहिए। आई एम टॉकिंग अबाउट द एड्रेसेस नॉट होस्ट, प्लीज माइंड इट। अगर होस्ट की बात करें तो कितने होस्ट होंगे यहां पर, 126, यहां पर 62, यहां पर 62। सो वी वॉन्ट टू क्रिएट द थ्री सब नेटवर्क कंटेनिंग 128, 64 and 64। सी टू असाइन 128 एड्रेस, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, 128 एड्रेस असाइन करने के लिए एक्सेसिबल बिट कितना होना चाहिए, 7 बिट्स। हियर आई एम टॉकिंग अबाउट द एक्सेसिबल बिट्स, एक्सेसिबल, एक्सेसिबल बिट्स कितना होना चाहिए, 7 बिट्स। तो 7 बिट्स अगर एक्सेसिबल है तो रिमेनिंग बिट मास्क क्या होगा, तो सबनेट मास्क कितना होगा, /25, यस और नो। सो दिस इज नथिंग बट सबनेट, दिस इज नथिंग बट सबनेट मास्क एंड दिस इज द एक्सेसिबल। ओके, सो 128 एड्रेसेस को एक्सेस करने के लिए 7 बिट चाहिए। तो 7 बिट अगर हम लोग एक्सेस कर रहे हैं तो आउट ऑफ 42 बिट्स, ठीक है ना, कितने बिट्स पे मास्किंग अप्लाई होगा, तो 25 बिट्स पे। ओके, सो इफ यू आर अप्लाइंग द मास्किंग ऑन द 25 बिट्स मींस ओनली द 7 बिट्स इज एक्सेसिबल। सो सिमिलरली जस्ट थिंक अबाउट द नेक्स्ट सिचुएशन। नेक्स्ट सिचुएशन क्या है, या नेक्स्ट जो सब नेटवर्क है, ठीक है ना, दिस इज द सब नेटवर्क। दूसरा सब नेटवर्क में नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कितना है, 64 एड्रेसेस। सो माय डियर फ्रेंड्स, 64 एड्रेसेस के लिए एक्सेसिबल बिट्स कितने चाहिए होंगे, 6 बिट्स। और अगर 6 बिट एक्सेसिबल है तो सबनेट मास्क कितना होगा, /26। सिमिलरली सब नेटवर्क 3, यहां पर भी टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस 64 एड्रेसेस है। 64 एड्रेसेस के लिए कितने बिट चाहिए होंगे, 6 बिट्स। सो यहां पर भी सबनेट मास्क कितना होगा, 20। नाउ लेट्स क्रिएट द नेटवर्क, लेट्स क्रिएट द नेटवर्क। सीओ भाई है, सीओ भाई। अब ये सपोज एक राउटर है और ये आउट ऑफ द नेटवर्क से कनेक्टेड, ठीक है ना। डेफिनेटली इस राउटर का जो आईपी एड्रेस होगा वो क्या होगा, हमारा जो आईएसपी ने प्रोवाइड किया है, 200.200.0/20। मीन्स यहां पर जो बंदा खड़ा है वो अपने अंदर टोटल 2 to the power, यहाँ का जो बंदा है ये अपने ऊपर टोटल 2 to the power 8 नंबर ऑफ एड्रेसेस को ऑब्जर्व कर रहे हैं। इतने एड्रेसेस को ऑब्जर्व कर रहा है, 2 to the power 8 एड्रेसेस। नाउ डिवाइड द 2 to the power 8 एड्रेसेस इनटू 2 इक्वल पार्ट्स। 2 to the power 8 एड्रेसेस को हम लोग 2 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, समझना बात को। वी हैव जस्ट अटैच 2 डिफरेंट राउटर फ्रॉम द सिंगल राउटर। तो मतलब टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस इसके अंदर अगर 128 है और इसको मैंने 2 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो इसके अंदर भी 128 होगा, इसके अंदर भी 128 होगा। यहां पर टोटल 256 था, 2 to the power 8 मींस 256। अब 256 को मैंने 2 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने का जो सिंपल तरीका है वो क्या है कि चेंज द सबनेट मास्क। सो दिस वन विल बिकम 200.200.0/25/25। सो इफ यू हैव कंसीडर्ड द सबनेट मास्क /25, व्हाट डज इट मीन, इस नेटवर्क के अंदर टोटल नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे भाई, या टोटल नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कितने होंगे, यहां पर टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे 2 to the power 8 डिवाइडेड बाई
that is equal to 2 to the power 7. Because by applying the subnet mask slash 25, we are imposing that only 7 bits is accessible. यहाँ पर कितने bit accessible है? Only 7 bits are accessible. So just assign the IP address to each and every host. हर एक host को आप IP address assign कर दो. तो IP address assign करने का तरीका क्या है? पहला वाला IP address हम लोगों ने network को दे दिया या sub network को दे दिया. तो ये start होगा dot one से, dot two will go up to the dot 126, and what is the last IP address? That is the 127. So since this is the last IP address which is used for the broadcasting, so actual mein IP address hum logo ne dot 1 se lekar ke dot 126 tak diya. So of course, if there are 2 to the power 7 addresses, then the number of host will be 2 to the power 7 minus 2, so it will become 126. क्यों? क्योंकि पहला IP address हम लोगों ने network को दिया है, and the last IP address we have reserved for the broadcasting. So if it is ending to the 127, definitely it will start from the 128. Just write it over here. 200.200.200.120 slash 25. Got it. Slash 25. Now the person sitting over here, what he will absorb? ये क्या देखेगा? ये देखेगा कि इसका जो subnet mask है वो slash 25 है. It means इसके अंदर total number of addresses कितने हैं? 2 to the power 7. क्योंकि number of accessible bits कितने हैं? 7 bits. So the total number of addresses is 2 to the power 7. और second वाले subnetwork का requirement कितना है? 64. और third वाले का भी 64. So 64 create करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? फिर से इस network को दो अलग-अलग subnetwork में divide करना पड़ेगा. So divide it. We are dividing it into the two subnetwork. So अगर यहाँ पर total number of addresses 2 to the power 7 है, तो यहाँ पर कितना होगा? 2 to the power 7 divided by 2, यहाँ पर भी कितना होगा? 2 to the power 7 divided by. Now let's assign the network ID. So just see, this is the 200.200.200.128. अब subnet mask कितना हो जाएगा? Slash 26. यहाँ पर subnet mask था slash 25, दो equal part पे मैंने divide कर दिया, तो यहाँ पर भी कितने addresses होंगे? 64 और यहाँ पर भी 64. Means only 64 addresses are accessible, so the remaining bits are masked. So 26 bits are masked and only 6 bits are accessible. Got it? So just see over here. अब इस network के अंदर की बात करें. और ये भी एक सी इस नेटवर्क के अंदर जो होस्ट होंगे उस होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होगा, इन सभी होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होगा? जस्ट टॉक अबाउट दिस. क्योंकि नेटवर्क आईडी डॉट 128 है, तो इट विल स्टार्ट फ्रॉम डॉट 129 डॉट 130. Similarly, it will go to the dot 190, and dot 191 will be used for the broadcasting. So if it is ending with the dot 191, so it will start from the 200.200.200.190/26. So इसके अंदर भी बहुत सारे होस्ट होंगे. ठीक है ना? और इन सभी होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होगा? सो इफ द नेटवर्क आईडी इज .192, इट विल बिकम .193 .194 एंड अप टू .254.
and .255 will be reserved for the broadcasting. Got it, everyone. This particular IP address will be reserved for the broadcasting. तो यहाँ पर हम लोगों ने तीन अलग अलग नेटवर्क क्रिएट किया है जहां पर ये 128 के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर रहा है, ठीक है ना, ये 64 एड्रेसेस के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है. अगेन दिस इज फुलफिलिंग द 64 एड्रेसेस. ऑफकोर्स अगर ये 128 के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है तो इसका सबनेट मास्क /25 होना चाहिए, इसका सबनेट मास्क /16 होना चाहिए, 26 होना चाहिए, और इसका भी सबनेट मास्क /26 होना चाहिए. गॉट इट. सो इन दिस मैनर वी बेसिकली क्रिएट द सब नेटवर्क. देखिए इसके और भी बहुत सारे मैथड्स है, विदाउट ड्रॉइंग द डायग्राम यू कैन एनालाइज द अदर मैथड, लेकिन उस मैथड में फील नहीं है. विदाउट हैविंग अ डायग्राम ऑफ द एंटायर नेटवर्क एंड द सब नेटवर्क यू कैन नॉट फील द क्वेश्चन. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? यू कैन नॉट फील द क्वेश्चन. Now, my dear friends, I am asking you a very one simple question. See over here. समझना बात को. See, what I am trying to ask. ये सारे questions gate में आ चुके हैं और ये questions पिछले वाले example पे ही based हैं. See, suppose the IP address. IP address of any host in a subnetworks having subnet masks /26 is 200.200.200.156. What is the broadcast ID in this subnet? What is the broadcast ID in this subnet? This is the first question they are asking. The second question is, what is the network ID? Network ID, and the third question is, what is the IP address of last host into this subnet, into this subnet. तीन अलग अलग क्वेश्चन है दोस्तों, तीन अलग अलग क्वेश्चन है जिसमें आपको फाइंड आउट करना है ब्रॉडकास्ट आईडी, नेटवर्क आईडी एंड द आईपी एड्रेस ऑफ लास्ट होस्ट इन द सेम सब नेटवर्क. सो माय डियर फ्रेंड्स, किसी भी सब नेटवर्क का, अगर मुझे किसी भी होस्ट का आईपी एड्रेस पता है और सबनेट मास्क पता है तो उसके नेटवर्क आईडी को हम लोग गेन कर सकते हैं. सी इसका मतलब क्या है, देखो ये एक राउटर है और इस राउटर से कनेक्टेड ये सभी क्या है, होस्ट है. एक पर्टिकुलर सब नेटवर्क्स में ये सभी कनेक्टेड क्या है, होस्ट है. क्लियर? ये सभी क्या है, होस्ट है. समझना बात को.
ठीक है ना। सो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन व्हाट इट इज सेइंग, सपोज द आईपी एड्रेस ऑफ एनी होस्ट इनटू द सब नेटवर्क हैविंग अ सबनेट मास्क दिस, तो इस सबनेटवर्क का सबनेट मास्क कितना गिवन है क्वेश्चन में, /26 एंड द आईपी एड्रेस ऑफ द होस्ट इनटू दिस सबनेटवर्क। तो मान करके चलते हैं ये एक होस्ट है जिसका आईपी एड्रेस क्या गिवन है, 200.200.200.156। सो व्हाट आई हैव टोल्ड यू, इफ यू नो द आईपी एड्रेस ऑफ एनी होस्ट एंड इफ यू नो द सबनेट मास्क, यू कैन डिराइव द नेटवर्क आईडी और द सब नेटवर्क आईडी। हाउ टू फाइंड आउट द सबनेट आईडी, द सबनेट आईडी इज द सबनेट आईडी कैन बी अचीव बाय डूइंग द एंडिंग ऑपरेशन ऑफ आईपी एड्रेस विद द सबनेट मास्क, सबनेट मास्क। सो जस्ट सी ओवर हियर, सो आईपी एड्रेस क्या गिवन है, 200.200.200.156। इसका आप एंड ऑपरेशन कर दो, इससे सबनेट मास्क /26 है, व्हाट यू विल अचीव आप कर करके देख लेना, मैं डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ 200.200.120। सो दिस इज द सबनेट मास्क यू विल अचीव, सॉरी सबनेट आईडी यू विल अचीव आफ्टर डूइंग द एंडिंग ऑपरेशन ऑफ द आईपी एड्रेस विद द सबनेट मास्क। सो ये पता चल गया 200.200.200.128 एंड विद द हेल्प ऑफ सबनेट मास्क व्हाट यू कैन एनालाइज, सबनेट मास्क को देख करके क्या पता चलता है कि इस पर्टिकुलर सबनेटवर्क में टोटल नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे। सो लुकिंग अपॉन द सबनेट मास्क यू कैन इजीली आइडेंटिफाई द नंबर ऑफ होस्ट, भाई अगर 26 बिट मास्किंग किया हुआ है तो कितने बिट्स एक्सेसिबल है ऑल ऑफ यू। सो द नंबर ऑफ होस्ट विल बी 2 to the power 32 आउट ऑफ विच 26 बिट इज मास्क -2, सो इट विल बिकम 2 to the power 6 -2, so it will become 60. so total number of host कितने होंगे, 62 होंगे। so just mark it, तो पहले वाले host का IP address क्या होगा, भाई network ID start हो रहा है 128 से, तो इसका IP address क्या होगा 129, similarly 130 and it will go it will become 156 and यहाँ पर total host कितने होंगे 62, टोटल होस्ट 62 होंगे, मींस लास्ट वाले होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होना चाहिए था .190। सो यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम द 129, यू आर मूविंग टू द 190, टोटल काउंट इज 62, टोटल काउंट इज 62। सो इसके बाद का भी एक आईपी एड्रेस है विच इज द .191 विच इज रिजर्व फॉर द ब्रॉडकास्टिंग, विच इज रिजर्व फॉर द broadcasting. Are you getting my point or not? Which is reserved for the broadcasting. Clear, everyone? So, my dear friends, now you can answer each and everything. What they are asking, what is the broadcast ID into this network? So, the broadcast ID will be 200.200.200.190. Okay? What is the network ID? So of course the network ID will be 200.200.200.128. And what is the IP address of the last host? I think you are able to understand this is the last host. This is the last host. So what is the IP address of the last host? This is the 200.200.200.1. Got it. So if you are able to understand the entire diagram, if you are able to understand the entire diagram, how it is being created, you can answer each and everything. You can answer each and everything. And this is nothing but this diagram is same as this
आप इस डायग्राम को देखो, ये दोनों डायग्राम सेम है, इसका जो दूसरा सब नेटवर्क है और वो जो डायग्राम है दोनों सेम है। तो आप यहां पर देखो कि भाई कोई एक होस्ट होगा जिसका आईपी एड्रेस यहां पर कितना है, .159। यही आपको क्वेश्चन में गिवन है, सॉरी 156। तो 156 का भी होस्ट जो है यहीं पर होगा। दिस इज वन ऑफ द होस्ट हुज आईपी एड्रेस इज 156। तो आपको होस्ट का आईपी एड्रेस गिवन है, सबनेट मास्क गिवन है। विद द हेल्प ऑफ होस्ट आईपी एड्रेस एंड द सबनेट मास्क यू कैन आइडेंटिफाई द सब नेटवर्क आईडी। सो वंस यू हैव फाइंड आउट द सब नेटवर्क आईडी विद द हेल्प ऑफ सबनेट मास्क वी कैन फाइंड आउट द नंबर ऑफ होस्ट इनसाइड द नेटवर्क। सो अगर नंबर ऑफ होस्ट पता चल गया तो हम लोग हर एक होस्ट को आईपी एड्रेस असाइन कर देंगे, और नंबर ऑफ होस्ट के अकॉर्डिंगली लास्ट वाले होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होगा ये भी पता कर लेंगे, एंड अकॉर्डिंगली वी कैन फाइंड आउट द ब्रॉडकास्ट आईडी व्हिच इज नथिंग बट द 191। सो मोर एंड लेस दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड विद द दिस डायग्राम। सो इफ यू आर एबल टू अंडरस्टैंड इच एंड एवरीथिंग व्हाट एवर द डायग्राम आई एम कंस्ट्रक्टिंग यू कुड आंसर इच एंड एवरी क्वेश्चन दैट इज आस्क्ड इन योर गेट एग्जाम। Got it, everyone? So understanding, यही तीन डायग्राम जो है मोर देन सफिशियंट है किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व एनी न्यूमेरिकल ओनली दीज थ्री डायग्राम आर मोर देन सफिशियंट, आर मोर देन सफिशियंट। गॉट इट एवरी वन? नाउ लेट्स सी द अनदर न्यूमेरिकल। सी ओवर हियर, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग न्यूमेरिकल है, ये दोनों समझना बात को। सी इन अ नेटवर्क विथ अ ब्रॉडकास्ट आईडी दिस, ये ब्रॉडकास्ट आईडी गिवेन है, ठीक है ना। व्हाट इज द पॉसिबल सबनेट मास्क इन द सेम नेटवर्क। सी माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, सपोज ये आपको आईपी एड्रेस गिवेन है नेटवर्क का, ये एग्जाम्पल ऑलरेडी हम लोगों ने किया है, और ये इसका सबनेट मास्क है /20, ठीक है ना। तो /24 सबनेट मास्क का बेसिकली मीनिंग क्या होता है कि यहां से यहां तक का जो बिट्स है ये मास्क किया हुआ है, मींस ओनली लास्ट बाइट इज एक्सेसिबल बिकॉज विद द हेल्प ऑफ /24 वी आर एबल टू एनालाइज दैट दिस 24 बिट्स आर मास्क्ड। So we can access only the last byte, that is the 8 bits. Okay, now represent it in a proper form. 200 dot, these are the 8 bit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So यहाँ तक masking किया हुआ है, ठीक है ना? यहाँ तक हम लोगों ने क्या कर रखा है? Masking कर रखा है. So these are marked by /20. Fine. Now let's think about this. अब ये 8 bit हमारा accessible है, तो इसको कैसे access करेंगे? या तो ये सभी 000 होगा, ठीक है ना? या ये सभी 00001 होगा, and similarly it will become 11345670, और इट विल बिकम 11111111। सो आउट ऑफ दिस दिस पार्ट इज रिप्रेजेंटिंग, ये पहला एड्रेस है तो ये नेट आईडी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है ना। जो मैं बताना चाह रहा हूं उसको देखना, ये लास्ट एड्रेस है तो ये ब्रॉडकास्ट आईडी को रिप्रेजेंट करेगा, फाइन। And all the intermediate IP will represent the host ID. So let's think about the last IP address. क्योंकि हमारा broadcast IP address है, तो इसके बारे में अगर आप सोचो
तो यहां से यहां तक का बिट मास्किंग किया हुआ है, ये मास्किंग किया हुआ है स्लैश 24 से। तो जहां तक आपने मास्किंग कर रखा है उसके बाद का सारा बिट्स क्या है भाई, कंटिन्यूअस वन है। क्या है? कंटिन्यूअस। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ फाइंडिंग द ब्रॉडकास्ट आईडी एंड द रिलेटेड सबनेट मास्क। तो ये हर एक केस में एप्लीकेबल होता है कि जहां तक आपने मास्किंग कर रखा है अगर उसके बाद का सारा बिट वंस होता है डेफिनेटली इट विल रिप्रेजेंट अ ब्रॉडकास्ट आईडी, डेफिनेटली इट विल रिप्रेजेंट अ ब्रॉडकास्ट आईडी। प्लीज ट्राई टू रिमेंबर दिस थिंग्स। ओके, सो व्हाट इज द पॉइंट ओवर हियर, व्हाट इज द पॉइंट ओवर हियर, प्लीज नोट इट डाउन। सो After these subnet marks, if all bits are ones, then it will definitely represent broadcast ID. So this is the concept. So how to identify the broadcast ID? If after the masking bits all the bits are ones, then it will definitely represents a broadcast ID. Clear everyone? Now, keeping this concept, let's try to solve this particular numerical. So, see over here. This is the broadcast ID which is given. So, ye agar broadcast ID hai, to iske baare mein sochiye. Given hai, see over here. Broadcast ID kya given hai? 200.159. What is the meaning of 159? So you can write the 159 as a 128 plus 31. Yes or no? So these are the 8 bit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So this one will become 1. Again 0. And remaining 6 bit will become 1. See. तो अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि अगर ये आईपी एड्रेस एक ब्रॉडकास्ट आईडी है तो कौन सा सबनेट मास्क पॉसिबल है, व्हाट इज द पॉसिबल सबनेट मास्क इन द सेम नेटवर्क। सो पहला सबनेट मास्क गिवन है /24। सी ओवर हियर, /24 सबनेट मास्क का मतलब क्या होता है, आपने यहां तक मास्किंग कर रखा है, यहां तक आपने /24 बिट से मास्किंग कर रखा है। तो मैंने अभी क्या बोला था कि आफ्टर द सबनेट मास्क इफ ऑल बिट्स आर वन देन इट विल बी अ डेफिनेटली रिप्रेजेंट्स अ ब्रॉडकास्ट आईडी, अदरवाइज नॉट। सी, तो अगर मैंने यहां तक मास्किंग कर रखा है तो इसके बाद का क्या सारा बिट्स वन है क्या? नहीं है। आफ्टर दिस Not the all bits are ones, so it will never represent the possible subnet marks. The next option is given as /25. So my dear friend, what is the meaning of /25? So यहां तक का सारा bit mask किया हुआ है, समझना बात को, यहां तक का सारा बिट मास्क किया हुआ है, मार्क्स बाय /25। तो यहां तक अगर आपने मास्किंग कर रखा है तो इसके बाद का सारा बिट क्या वंस है? नहीं है। तो अगेन दिस विल नेवर रिप्रेजेंट अ सबनेट मास्क टू मेक इट पॉसिबल एज अ ब्रॉडकास्ट आईडी। ओके, सो द नेक्स्ट वन इज गिवन एज /26। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ /26? यस, सी ओवर हियर, यहां तक मैंने मास्किंग कर रखा है,
ठीक है ना, यहां तक मैंने मास्किंग कर रखा है। सो दिस हैज बीन मार्क्ड बाय /26। तो इसके बाद का सारा बिट्स क्या है, वंस है। सो आफ्टर द मास्किंग बिट्स, इफ ऑल द बिट्स आर वंस, देन डेफिनेटली इट विल रिप्रेजेंट अ ब्रॉडकास्ट आईडी। सो दिस इज द पॉसिबल, और यू कैन से द ट्रू ऑप्शन। फाइन, सी अगेन इसके बारे में सोचिए। /27 का मतलब क्या हो गया, यहां तक आपने मास्किंग कर रखा है। This is marked by /27। तो इसके बाद का भी सारा का बिट्स क्या है, वंस है। ऑफ कोर्स दिस इज ऑल्सो पॉसिबल। सो दिस इज द ट्रू ऑप्शन। सो दिस इज द क्वेश्चन रिलेटेड विद द MSQ टाइप। MSQ मीन्स मल्टी सेलेक्ट क्वेश्चन, जहां पर एक से ज्यादा ऑप्शन ट्रू हो सकता है। तो यहां पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बिकम द CN। सो व्हाट आई हैव टोल्ड यू, इफ यू नो द बेसिक कॉन्सेप्ट एंड यू नो द एंटायर मैप ऑफ द नेटवर्क, अगर आप पूरे नेटवर्क के मैप को इमेजिन कर पा रहे हैं, ड्रॉ कर पा रहे हैं, यू वुड बी एबल टू सॉल्व एनी काइंड ऑफ न्यूमेरिकल। सी यू माइट बी थिंकिंग कि सर इसका कोई रियल एग्जाम्पल है क्या, मैं हर एक एग्जाम्पल आपको दूंगा। सर जस्ट डोंट वरी, फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज ट्राई टू सॉल्व द न्यूमेरिकल एंड देन वी विल कम टू द मैपिंग पार्ट। ओके, नाउ लेट्स सी द सेकंड क्वेश्चन। यहां पर काफी हैजी हो रखा है तो इसको हम लोग अलग स्लाइड में ले लेते हैं, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, इसको समझने की कोशिश करें। सी ओ वही। सो व्हाट दिस क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट, सी विच ऑफ द फॉलोइंग सबनेट मार्क्स कांट बी यूज If two host, this one and this one belongs to the same network, कौन सा subnet mask हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं अगर ये दोनों का दोनों host एक ही network में belong कर रहा है। So my dear friends, here just see, it is given as x, y and z. So x, y, z कुछ भी हो सकता है, x, y, z कुछ भी हो सकता है, whatever you want you can consider, not a problem at all. So Which of the following subnet masks can't be used if two host HA and HB belongs to the same network? See over here. Host HA ka IP address kya diya hua hai? x.y.z.155. And host HB ka IP address kya diya hua hai? x.y.z.160. ठीक है ना। अब कौन सा ऐसा सबनेट मास्क है जो रिप्रेजेंट करता है कि दोनों अलग अलग नेटवर्क में है, एक ही नेटवर्क में नहीं है। तो टू फाइंड आउट द नेटवर्क ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू व्हाट यू हैव टू डू। टू फाइंड आउट द नेटवर्क आईडी वी बेसिकली डू द एंडिंग ऑपरेशन ऑफ द आईपी एड्रेस। दिस इज द बिट वाइज एंड ऑपरेशन विद सबनेट मास्क। तो कोई भी आईपी एड्रेस एक ही नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है या अलग अलग नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है, इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, होस्ट के आईपी एड्रेस को, दिस इज द आईपी एड्रेस ऑफ होस्ट, तो होस्ट के आईपी एड्रेस को करस्पॉन्डिंग सबनेट मास्क से एंड ऑपरेशन करेंगे। गॉट इट, वी विल डू द एंड ऑपरेशन। सो द फर्स्ट ऑप्शन इज गिवन एज /24। तो चलिए इसको अगर हम लोग /24 से एंड करेंगे तो कितना आएगा, I hope already you know about this, x.y.z.0। इसको भी अगर हम लोग /24 से एंड ऑपरेशन करेंगे तो क्या आएगा, x.y.z.0। तो यहां पर ये भी इसका नेटवर्क आईडी है और ये भी इसका नेटवर्क आईडी है, और ये दोनों नेटवर्क आईडी क्या है, सेम है, जो कि क्या रिप्रेजेंट करता है, जो रिप्रेजेंट करता है बोथ बिलोंग्स टू सेम नेटवर्क फॉर
सबनेट मास्क इज इक्वल टू स्लैश 24। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? दोनों एक ही नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है, बट व्हाट द क्वेश्चन इज आस्किंग, प्लीज ट्राई टू रीड द क्वेश्चन वेरी प्रॉपरली। व्हाट द क्वेश्चन इज आस्किंग, विच ऑफ द फॉलोइंग सबनेट मास्क कांट बी यूज इफ बोथ द होस्ट बिलोंग्स टू द सेम नेटवर्क। कौन सा सबनेट मास्क नहीं यूज कर सकते हैं अगर दोनों सेम नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है? तो इस सबनेट मास्क के लिए दोनों सेम नेटवर्क में बिलोंग कर रहा है, ठीक है ना? लेकिन कौन से सबनेट मास्क के लिए दोनों सेम नेटवर्क में बिलोंग नहीं कर रहा है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो ऑफकोर्स ए विल बी नेवर अ आंसर। सिमिलरली यू हैव टू थिंक अबाउट द स्लैश 25। तो जस्ट यू वही है, अगर आप x dot y dot z dot 155 and the second host is x dot y dot z dot 162, इन दोनों को अगर आप slash 25 से एंड करेंगे, you will achieve x dot y dot z dot 120. So again it is representing both the host belongs to the same network for the subnet marks this. So of course B will never be a answer. Now तीसरा, x dot y dot z dot 155 and x dot y dot z dot 162, इन दोनों को आप एंड ऑपरेशन करो स्लैश 26 से। What you will get my dear friends, in both the situation you will get x dot y dot z dot 120. In both the situation you will get this particular network ID. Of course this is the network ID, so both the hosts are belonging to the same network for the subnet marks either slash 25 or slash 26. But let's try to think what will happen. Of course ये भी नहीं होगा तो देख करके लग रहा है कि D होगा, लेकिन क्यों? इसके बारे में सोचिए, चलिए देखते हैं। So x dot y dot z dot 155 का एंड ऑपरेशन हम लोग करते हैं किससे? स्लैश 27 से। सी ओवर हियर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस x dot y dot z dot 155 का मतलब कितना हो जाएगा? 128 एंड प्लस 27। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 27? 27 मींस 16 प्लस 16 plus 8, 24 and plus 3. So how you will write? 1, 0, 0, again 1, again 0, 0, 1, 1. Yes or no? So this one will become the binary representation of this and the subnet marks is given as slash 25. So slash 25 ka matlab kya ho gaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dot. 1 2 3 4 5 6 7 8 dot, इसी तरह से चलेगा ना, 1 2 3 4 5 6 7 8, and this one will become 1 2 3 and the rest will become 0. So once you will do the and operation it will become, starting के 3 byte में तो ऐसे भी कोई change नहीं आ रहा था, यहाँ पर ये आएगा 1 1 2 3 4 5 6 7, so this one will become x dot y dot z dot 120. But if you will do the AND operation, x dot y dot z dot 162, अगर इसका आप लोग AND operation करते हो किससे? slash 27 से। तो 162 means what? This is nothing but 128 plus 34. So how you can write 128 plus 32 and plus 2, it will become 162. So you can write x dot y dot z dot 162 means 128 0 132, again 1 2 3 1 2 3 4 5 6, again 7 8. Now do the end operation by slash 27. So of course these three bits will become 1 and the remaining bit will become 0. And before here,
it will remains one. Okay, so once you will do the AND operation, it will be copied out x dot y dot z, and it will become 101 and 00000. So this one will become x dot y dot z dot 160. So just see over here, whenever we are doing the ANDing operation of the host with the subnet mask slash 27, we are getting this net ID. But whenever we are doing the ANDing operation of this host with the subnet mask this, we are getting this particular net ID. And both the net ID are different. Both the net ID are different. Means for the subnet mask slash 27, both the host will belong to the different network. Will belong to the different network. And that's what the question is asking. For which of the subnet masks, which of the subnet masks can be used if the host HA and HB belongs to the same network? अगर किसी subnet mask के लिए वो लोग same network में belong कर रहा है तो कौन ऐसा subnet mask है जो हम लोग use नहीं कर सकते, ठीक है ना? तो slash 27. So the right answer will become. But my dear friends, again एक question तो हमेशा दिमाग में उठता है कि sir इसका कोई real example बताइए. What is the real example? Real example, or you can say the map. Map of network. Map of. So my dear friend, definitely I will discuss about this. Definitely I will discuss about this in the part 2. क्योंकि अभी IP addressing का class full ही चल रहा है. Class full में भी मैंने class A, B, C बताया है. उसी पे मैंने बहुत सारे numericals कराए हैं. और इतने numericals अगर आपको समझ में आ रहे हैं, तो I am telling you, my dear friends, you would be able to solve almost 80% numerical of the gate. अगर ये सारे numericals का solution आपको समझ में आ रहा है कि approach हम लोग कैसे कर रहे हैं, तो you can solve till now, you can solve almost 80% gate numerical, 80% gate. अगर आज का सेशन आपने अच्छे से अटेंड किया है तो 80% गेट न्यूमेरिकल्स को आप इजीली क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो. बट स्टिल समथिंग इज लेफ्ट, सो दैट आई विल डिस्कस इनटू द नेक्स्ट मैराथन सीरीज, दैट इज द आईपी एड्रेसिंग, आईपी एड्रेसिंग पार्ट 2. पार्ट 2 जस्ट वेट, थोड़ा सा वेट करिए, पेशेंस रखिए. नेक्स्ट मैराथन सीरीज में हम लोग पार्ट 2 में बाकी के सारे रिमेनिंग पार्ट्स हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है ना? कि क्लास फुल को एंड करना है, उसके बाद क्लास फुल का क्या ड्रॉबैक है, एंड व्हाई वी हैव स्विच टू द क्लासलेस आईपी एड्रेसिंग, एंड व्हाट वी बेसिकली डू इनटू द क्लासलेस आईपी एड्रेसिंग, एंड हाउ इन द करेंट सिनेरियो द क्लासलेस आईपी एड्रेसिंग इज मोर यूजफुल, ठीक है ना? और क्लासेस आईपी एड्रेसिंग में बेसिकली हमारा फोकस किन बातों पे होता है, और गेट क्लासलेस आईपी एड्रेसिंग से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं. नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट द राउटिंग टेबल ऑफ द नेटवर्क, एंड देन वी विल सी द मूवमेंट ऑफ द पैकेट्स, हाउ द पैकेट्स बेसिकली मूव इनटू द सब नेटवर्क. कोई भी आउटसाइड के पैकेट जब नेटवर्क में एंटर करेगा तो वो सब नेटवर्क में कैसे मूव करता है, वी विल थिंक अबाउट दिस, एंड वी विल लुक अपॉन दिस पर्टिकुलर scenario into the part 2. Got it everyone? So that's all for today, my dear friends. I have actually considered a lot of example. So again, before leaving the session, I will tell you, never forget to use the code IFA to get minimum 10% discount. So if you want to get the subscription, this is the right time, my dear friends. ज़्यादा सोचने पे कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि आपकी सोच ही आपके life को बदलेगा. तो अगर आप डिसाइडेड हैं, अगर आपको लगता है कि यू वांट टू बिकम अ आईआईटीएंस, सो यू हैव टू ज्वाइन इट. एंड द अनअकैडमी इज वन ऑफ द बेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म, सो नेवर थिंक मच. अगर आप डेडिकेटेड हैं, अगर आपने एम्बिशन बना रखा है, तो अभी का भी ज्वाइन करिए. और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये मेरा सब्सक्रिप्शन कोड है, आप इस कोड को यूज कर सकते हैं. तो एक्चुअली आई हैव कंसिडर लॉट ऑफ एग्जाम्पल, बट एवरी एग्जाम्पल रिक्वायर्ड द बैकग्राउंड कॉन्सेप्ट. सो जब तक बैकग्राउंड कॉन्सेप्ट अपना क्लियर नहीं होता है, द
तब तक इन सब न्यूमेरिकल्स को हम लोग आगे अप्रोच नहीं कर सकते हैं। और इसके लिए आपको पेशेंस रखना होगा आईपी एड्रेसिंग पार्ट टू मैराथन सीरीज के लिए, ठीक है ना, जो मैं रिसेंट जल्दी ही लॉन्च करने वाला हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि हमारे मेरे नेक्स्ट मैराथन सीरीज को आप अटेंड करो, तो आप बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए, ठीक है ना, जस्ट प्रेस द बेल आइकन बटन एंड सब्सक्राइब दिस पर्टिकुलर चैनल, सब्सक्राइब दिस पर्टिकुलर चैनल, सो दैट वेन एवर आई विल कम ऑनलाइन और एनी शेड्यूल आई विल अपडेट, यू विल गेट द नोटिफिकेशन। जैसे आप बेल आइकन बटन को प्रेस करते हो, उसके बाद मेरा मैराथन सीरीज पार्ट टू जब आएगा, तो आपको इमिडिएटली एक नोटिफिकेशन मिलेगा, जिसके थ्रू आपकी कोई भी लेक्चर्स मिस नहीं होगी। सो माय डियर फ्रेंड, डोंट बी लेट, जस्ट सब्सक्राइब दिस पर्टिकुलर चैनल, प्रेस द बेल आइकन बटन टू गेट ऑल द अपकमिंग नोटिफिकेशन एंड पुट योर वैल्यूएबल कमेंट्स। देखिए, आपके कमेंट्स बहुत ही जरूरी है, वेदर इट इज अ गुड एंड बैड नॉट अ मैटर एट ऑल। क्योंकि देखिए, होता क्या है ना कि आज आपने इस सेशन को अटेंड किया, आप कल के डेट में चाहोगे अगर कोई भी सेशन किसी भी यूट्यूब चैनल में किसी भी टीचर्स का अगर लेक्चर्स आपको समझ में आ रहा है, बेहतर लग रहा है, तो आप चाहोगे ना कि इस लेक्चर्स को बाकी स्टूडेंट्स भी देखें। लेकिन अगर कोई यूट्यूब चैनल के लेक्चर में आपने एक घंटा वेस्ट किया और आपको लगा कि ये यूजफुल नहीं है, तो आप उधर में कमेंट दीजिए कि दिस इज नॉट यूजफुल, प्लीज डोंट ट्राई टू वॉच दिस लेक्चर्स। ये भी जरूरी है, ये जरूरी इसलिए है क्योंकि ये दूसरे स्टूडेंट्स के टाइम को सेव करेगा, क्योंकि YouTube में इतने सारे लेक्चर्स पड़े हुए हैं कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा राइट मटेरियल है और कौन सा रॉन्ग मटेरियल है। सो आपका एक वैल्यूएबल कमेंट्स, इट विल गिव द डायरेक्शन ऑफ द मिलियंस ऑफ स्टूडेंट्स, जो दूसरे स्टूडेंट जो गेट ESE के प्रिपरेशन कर रहे हैं, TIFR हो, ISRO हो, NIC हो, या किसी भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम का जो कि कंप्यूटर साइंस IT के अंडर में आता है, उसका आप टाइम को बचाओगे। तो आप जब दूसरे का टाइम को बचाओगे, तो वो भी कहीं ना कहीं आपके टाइम को सेव करेगा अगर वो कोई दूसरा लेक्चर अटेंड कर रहे हैं। सो दैट्स ऑल डियर माय फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू पुट योर वैल्यूएबल कमेंट्स, वेदर इट इज अ बैड और गुड, जस्ट डोंट केयर, जो आपने सीखा है उसी को आपको यहाँ पर पुट अप करना है। थैंक यू वेरी मच, गुड नाइट, टेक केयर्स, वी विल मीट अगेन टुमारो एट द सेम टाइम 6 PM एंड आई विल अनाउंस सून the second marathon series of the IP addressing. So, press the bell icon button and get ready for the next marathon. Bye, take care.